Good afternoon, friends. So, shall we start with the first chapter of mathematics? Yesterday, in introductory lectures, we have studied how many chapters are there. Do you want to write the names of the chapter on the first page of your notes? So that you can keep a track how many chapters are over, how many chapters are remaining. Chalega na? Yesterday, I told you to bring a new booklet, new notebook for exclusively for मैथमेटिक्स. हैव यू ब्रॉट इट? ठीक है ना? ओके, तो फर्स्ट आई विल एक्सप्लेन व्हाट इज द सिलेबस फॉर द सीए फाउंडेशन मैथमेटिक्स. विल राइट दैट एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द फर्स्ट चैप्टर. कौन सा चैप्टर स्टार्ट करने वाले थे हम? एज डिसाइडेड, रेशोज, प्रोपोर्शंस, लॉग्स एंड इंडाइसेस. ठीक है, तो राइट डाउन सिलेबस फॉर सीए फाउंडेशन, मैथ्स, स्टैट एंड एलआर. क्या सब्जेक्ट करना है आपने? बिजनेस, मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स एंड लॉजिकल रीजनिंग. हाउ मेनी चैप्टर्स आर देयर? 19 चैप्टर्स आर देयर. तो एक काम करते हैं, हम लोग ऐसे डिवाइड करते हैं 19 चैप्टर्स को तीन पार्ट्स में. चलेगा ना? तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और वो तीन पार्ट हम उसको बोलेंगे मैथ्स, स्टैट एंड एलआर. एलआर इज फॉर लॉजिकल रीजनिंग. मैथ्स, स्टैट एंड एलआर. ठीक है, सो इन मैथमेटिक्स वी आर गोइंग टू लर्न फर्स्ट चैप्टर रेशियो, प्रोपोर्शंस, लॉग्स, इंडाइसेस. रेशियोज, प्रोपोर्शंस, लॉग्स एंड इंडाइसेस. सेकेंड चैप्टर टाइम वैल्यू ऑफ मनी. टाइम वैल्यू ऑफ मनी, और यू कैन कॉल दिस चैप्टर एज सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट. सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट एंड एप्लीकेशंस ऑफ एन्यूटी. सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट एंड एप्लीकेशंस ऑफ एन्यूटी, यू कैन कॉल इट एज टाइम वैल्यू ऑफ मनी. देन वी हैव सीक्वेंस एंड सीरीज. Sequence and series. If you want, you can call that chapter as AP and GP also. Sequences and series. Arithmetic and geometric progressions. Mainly we are going to discuss in that. Then we have permutations and combinations. Permutations and combinations. Permutations, combinations. Then fifth, we have equations. Equations. In this chapter, we are going to study linear equations, quadratic equations, and cubic equation. मैं यहाँ पे bracket में लिख देता हूँ, linear, quadratic, and cubic equations. We are going to learn in that. Then we have linear inequalities. One chapter, linear inequalities, inequations, you can call it as equations, inequations, linear inequalities. Then we have one more chapter, sets, functions and relations. Sets, functions and relations. Then derivatives and integrations. Derivatives and integration. So these are how many chapters in mathematics? 8 chapters. Ratios, proportions, logs, indices. Then time value of money. Sequences and series. Permutations and combinations. Equations. Then linear inequalities.
here you can call it as inequalities. Then sets, functions and relations, and derivatives and integration. These are 8 chapters in mathematics. Okay. Then in statistics, first chapter is statistical description of data. Statistical description of data. This is a theoretical topic in which we are going to take the introduction of statistics. What is statistics? What are the steps in statistics? What is collection of data? What is scrutiny of data? What is presentation of data? What is analysis of data? What is meaning of class limit? What is class boundary? What is cumulative frequency? What is relative frequency? What is percentage frequency? What is frequency density? What is the meaning of a pie chart? What is the meaning of a histogram? All those basic things about statistics we are going to learn in statistical description of data. Then second chapter, one of the very lengthy and important chapter is measures of central tendency. Measures of central tendency and measures of dispersion. Measures of central tendency and measures of dispersion. Okay. In this chapter, we are going to study arithmetic mean, geometric mean, median, mode. You might have heard somewhere quartiles, fractiles, deciles, then standard deviation, mean deviation, quartile deviation, range, coefficient of variation, and other parts related to this. Okay. Measures of central tendency and measures of dispersion. Then we are going to study one small chapter, you can say, correlation and regression. Those students who have studied mathematics in 12th standard, aapko pata rahega shayad, right? Even though you know, right, as discussed, right, we will assume that nobody has studied it. We'll start right from the scratch. Okay, as if you have not studied this in 11th and 12th standard, we are going to start from the basics only. So third chapter, we have correlation and regression in statistics. Then we have one more chapter called as probability. Probability. Then next chapter is theoretical distribution. Theoretical distribution. Theoretical distribution. Then one more chapter called as index numbers and time series analysis. Index numbers and time series analysis. Index numbers and time series analysis. Okay, these are 6 chapters in statistics. Okay, in mathematics there is one chapter called as equation. We have written 5th chapter. Aap dekh rahe ho kya? वहां पे उन्होंने सम इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ मैट्राइसेस इज ऑल्सो गिवन. तो इफ यू वॉन्ट यू कैन राइट इक्वेशंस एंड मैट्राइसेस, नेम ऑफ द 5th चैप्टर इन मैथमेटिक्स. 5th चैप्टर मैथमेटिक्स, मैंने नाम इक्वेशन लिखा था, बट इन द सेम चैप्टर दे हैव गिवन इंट्रोडक्शन टू मैट्राइसेस ऑल्सो. तो यू कैन से इक्वेशंस एंड मैट्राइसेस, 5th चैप्टर ऑफ मैथमेटिक्स. मैंने थोड़ा सा नाम चेंज किया है, देखा क्या आपने, इक्वेशंस एंड मैट्राइसेस. सो ये 8+6 कितने चैप्टर हो गए अभी तक, 14 चैप्टर्स, right? 8 of mathematics and 6 of statistics. And then there are 5 chapters. These are very 5 chapters bolne ke liye tabhi jaise 6 chapters of statistics, maybe it will take 2 to 2.5 months in our class, but these 5 chapters of logical reasoning, hardly it will take 15 days. Hardly it will take 15 days in our class, 15 to 20 days max to max. So ye koi bahut zyada lengthy part nahi hai. Dikhne ke liye 5 chapters dikh rahe, but jaise aap study material dekhoge to aapko samjhega ki ek chapter mein bhi 3 pages ka rahega. To direct yahan pe measures of central tendency and measures of dispersion, ye bhi ek chapter hai which may take 20 days akela chapter. And ho sakta hai ki that complete logical reasoning part will take 15-20 days, even that is possible. To bilkul aisa nahi bol sakte hum log ki 19 mein se humne 9 chapters finish kiya ya 10 chapter finish kiya, matlab half syllabus ho gaya. आप समझ सकते हो क्या, अगर मैंने लॉजिकल रीजनिंग से स्टार्ट कर दिया तो हो सकता है कि आपको एक अगले महीने भर में ही लगेगा कि 7-8 चैप्टर तो मेरे हो गए. आप समझ रहे हो ना, बट सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू से दैट मे नॉट बी इवन 15-20% ऑल्सो. नंबर ऑफ चैप्टर्स कंप्लीटेड हाफ, इट डजेंट मीन दैट हाफ ऑफ द सिलेबस इज ओवर. Correct or not? Because length of every chapter is not uniform. Correct. Some of the chapters are too lengthy. Some of the chapters are so small. Okay. So in logical reasoning, there are 5 chapters. First chapter is coding, decoding and odd man out. Coding, decoding and odd man out. Then blood relations, then direction tests, fourth sitting arrangements,
sitting arrangements and syllogism. And syllogism, which is a similar concept to sets. Dekhiye hum log when we will start that actually. So this is what is the syllabus of your CA foundation, maths, stat and logical reasoning. Maths, stat and LR ka ye syllabus hai. 8 + 6 + 5. Matlab how many chapters are there in total now? 19 chapters. Okay. So this batch will continue for 5 months. Abhi to April mein hum log, and this batch will continue till kab tak chalne wala hai? September end tak ye batch hoga, and in the month of October we will take the revision of what you have studied in 5 months, and then we will go for November examination. Fine, yahi hamara overall plan hai. So ready for that? Ready for take off? ठीक है, तो shall we start with the first chapter? क्या बहुत टेंशन है क्या? सी ए का ह्यूज सिलेबस का बर्डन आ गया क्या अभी से? अभी तो पढ़ाई स्टार्ट भी नहीं किया ना, ठीक है ना? चलो फिर स्टार्ट कर दे. तो राइट ऑन चैप्टर नंबर 1, रेशोज प्रपोर्शंस लॉग्स एंड इंडाइसेस. रेशोज प्रपोर्शंस लॉग्स एंड इंडाइसेस. विल स्टार्ट विद द फर्स्ट चैप्टर. तो आपके पास नोटबुक है, बोला करो कुछ तो. आपके पास नोटबुक है क्या? मतलब ये क्वेश्चन हुआ जिसका आपको आंसर देना पड़ेगा. रेशोज प्रपोर्शंस लॉग्स एंड इंडाइसेस, फर्स्ट चैप्टर विल स्टार्ट. ठीक है, वी आर गोइंग टू राइट एवरीथिंग इन द नोटबुक. जो भी कुछ है हम नोटबुक में लिखेंगे. जब मैं बोलूंगा कि आपको इतना कैलकुलेशन रफ में करो, ये रफ में करो, तो ही आप वो रफ में करोगे. अदरवाइज सब हम ये मेन नोटबुक में कंटिन्यू करेंगे. नोटबुक जितना हो सकता है उतना अच्छा मेंटेन करो, क्योंकि दिस विल बिकम योर रेफरेंस पॉइंट आफ्टरवर्ड्स. समझ रहा है क्या? जनरली क्या होता है, मैथ्स में स्टूडेंट को क्लास में समझा तो भी बाद में रिकलेक्ट नहीं होता है महीने भर के बाद, डेढ़ महीने के बाद, क्योंकि एंड उसको रेफर करने के लिए भी कुछ नहीं है. तो यू शुड राइट एवरीथिंग इन द क्लास इटसेल्फ. ठीक है, हम जितना नोटबुक अच्छे से बनाएंगे उतना हमारे लिए हेल्प होगा फ्यूचर में. ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट चैप्टर, रेशो प्रपोर्शंस लॉग्स एंड इंडाइसेस. यू टेल मी व्हाट डू यू मीन बाय रेशो. रेशो मीन्स व्हाट? तो बेसिक चैप्टर है, स्कूल लेवल का चैप्टर है. व्हाट इज रेशो बोलो? रेशो इज अ फ्रैक्शन. करेक्ट है, रेशो इज अ फ्रैक्शन. फॉर एग्जाम्पल 4:5 इज द रेशो, 5:4 इज अ रेशो, 7:8 इज अ रेशो. सपोज आई एम 35 ईयर्स ओल्ड एंड शी इज 20 ईयर्स ओल्ड. एज्यूम करते, सपोज आई एम 35 ईयर्स ओल्ड एंड शी इज 20 ईयर्स ओल्ड. कैन आई से रेशियो ऑफ माय एज टू हर एज इज 7:4? कैन आई से रेशियो ऑफ माय एज टू हर एज इज 7:4? यस. मैं बोल रहा हूं कि मेरा एज एंड उसका एज का रेशियो 7:4 है. इट डजंट मीन दैट आई एम 7 ईयर्स ओल्ड एंड शी इज 4 ईयर्स ओल्ड. इज इट राइट और नॉट? इट मीन्स इफ आई एम 7x ईयर्स ओल्ड, शी इज 4x ईयर ओल्ड. शी इज बोलो 4x ईयर्स ओल्ड. करेक्ट और नॉट? तो जहां पे x कैन बी एनी वैल्यू अदर देन 0. तो अगर समझो मेरा एज 7x है तो उसका एज कितना है बोलो? 4x. तो अगर x का वैल्यू मैं 5 ले लेता हूं तो 7 × 5 कितना होता है? 35. एंड 4 × 5 कितना होता है? 20. तो आई एम 35 ईयर्स ओल्ड, शी इज 20 ईयर्स ओल्ड. करेक्ट और नॉट? तो समझो मैंने बोल दिया कि रेशियो ऑफ माय इनकम इज टू सुशील्स इनकम इज 3:4. 3:4. इट डजंट मीन दैट मेरा इनकम 3 रुपए और उसका 4 रुपए है. इट डजंट मीन कि मेरा इनकम 3 लाख है और उसका 4 लाख है. इट मीन्स इफ माई इनकम इज 3x रुपीज, उसका इनकम इज 4x रुपीज. करेक्ट और नॉट? 4x रुपीज. समझो मैंने बोल दिया कि रेशियो ऑफ माई हाइट इज टू हिज हाइट, माई हाइट इज टू हिज हाइट इज लेट अस से 6:5. इट डजंट मीन दैट आई एम 6 cm एंड ही इज 5 cm. इट कैन मीन आई एम 6 feet एंड ही इज 5 feet. इट कैन मीन आई एम लेट अस से आई एम 120 cm एंड ही इज 120 cm. क्वाइट पॉसिबल और नॉट? इफ द रेशियो ऑफ आर हाइट इज 6:5. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? तो रेशियो इज अ फ्रैक्शन. राइट ऑन. बेसिकली रेशियो इज अ फ्रैक्शन. बेसिकली रेशियो इज अ बोलो फ्रैक्शन. ऐसा लिख रहे हो क्या नोटबुक में?
अब थोड़ा सा एक दो दिन लगेंगे आपका मेरा फ्रीक्वेंसी मैच होने के लिए, बट आपको समझ में आ जाएगा एग्जैक्टली मेरा पढ़ाने का स्टाइल क्या है, आपका पढ़ने का क्या स्टाइल है, वो भी मुझे समझ में आएगा एंड आई एम श्योर एक दो दिन में ही फ्रीक्वेंसी मैच हो जाएगा एंड बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा इसका। बेसिकली रेशो इज अ बोलो फ्रैक्शन कॉमा इट इज यूज्ड फॉर कंपैरिजन, इट इज यूज्ड फॉर कंपैरिजन ऑफ टू और मोर क्वांटिटीज, इट इज यूज्ड फॉर कंपैरिजन ऑफ बोलो टू और मोर क्वांटिटीज, इट इज यूज्ड फॉर कंपैरिजन ऑफ टू और मोर क्वांटिटीज विच आर ऑफ सेम टाइप, विच आर ऑफ सेम टाइप एंड एक्सप्रेस्ड इन सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट, एक्सप्रेस्ड इन बोलो सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट। तो बेसिकली रेशो इज अ फ्रैक्शन, इट इज यूज्ड फॉर कंपैरिजन ऑफ टू और मोर क्वांटिटीज विच आर ऑफ सेम टाइप विच आर एक्सप्रेस्ड इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट। पॉइंट्स टू बी रिमेंबर्ड, आप देख सकते हो यहां पे रेशियो इज अ कंपैरिजन ऑफ टू और मोर क्वांटिटीज विच आर ऑफ सेम टाइप, ऐसे बोला था ना वहां पे सेम टाइप एंड बोलो एक्सप्रेस्ड इन सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट, एक्सप्रेस्ड इन सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट। ऊपर लिखा है, यहां पे मैं नीचे वापस लिख रहा हूं, उसको बॉक्स करता हूं, समझ रहा है क्या, एक्सप्रेस इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट। तो अब बताओ मेरा एज और ये लड़की का इनकम का कोई रेशियो हो सकता है क्या, मेरा एज ये लड़की का इनकम का कोई रेशियो हो सकता है क्या, नहीं। मेरा इनकम एंड ये लड़की का हाइट का कोई रेशियो हो सकता है क्या, नहीं। आप समझ रहे हो क्या, मेरा लेट अस से वेट एंड ये लड़की का एज का कोई रेशियो हो सकता है क्या, नहीं, बिकॉज दीज आर नॉट सेम टाइप्स ऑफ क्वांटिटीज, करेक्ट और नॉट। मेरा एज और उसका एज का रेशियो हो सकता है, मेरा इनकम उसका इनकम का रेशियो हो सकता है, मेरा नंबर ऑफ बुक स्टडीज एंड उसका नंबर ऑफ बुक स्टडीड का एक रेशियो हो सकता है, करेक्ट और नॉट। मेरे लिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स टॉट एंड सुशील के लिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स टॉट का रेशियो हो सकता है, करेक्ट। मेरा इनकम सुशील का इनकम का रेशियो हो सकता है, मेरा हाइट सुशील का हाइट का इनका रेशियो हो सकता है, बट मेरा एज एंड सुशील का हाइट का रेशियो हो सकता है क्या, नहीं। रेशियो विल ऑलवेज कंपेयर टू सिमिलर क्वांटिटीज, टू बोलो सिमिलर क्वांटिटीज एंड ऑब्वियसली टू सिमिलर क्वांटिटीज का कंपैरिजन तभी पॉसिबल है इफ दे आर एक्सप्रेस्ड इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट। समझो मेरा हाइट 173 सेंटीमीटर है एंड सुशील का हाइट 6 फीट है, तो मैं क्या ना इसे रेशियो ऑफ माय हाइट इज टू सुशील हाइट इज 173:6, कैन आई से लाइक दैट, क्यों नहीं बोल सकता ऐसे में, क्योंकि मेरा इसका मतलब ऐसा हो रहा है कि 173:6 जब बोला जाएगा तो अगर सुशील का हाइट 6 फीट है तो मेरा हाइट 173 फीट है, ऐसा उसका मतलब निकल रहा है, करेक्ट और नॉट। या मेरा हाइट अगर 173 सेंटीमीटर है तो सुशील का हाइट 6 सेंटीमीटर है, ऐसे उसका मीनिंग निकल रहा है, करेक्ट और नॉट। तो यहां रेशियो ऑफ माय हाइट इज टू सुशील हाइट्स अगर 173:170 है, समझो 173:170, इट मींस इफ माय हाइट इज 173 सेंटीमीटर्स हिज हाइट इज 170 सेंटीमीटर। अगर मेरा हाइट मैंने 173 इंचेस बोला तो उसका हाइट क्या होगा फिर 170 इंचेस। अगर मैंने बोल दिया कि मेरा हाइट 173 फीट है, अब ये अनरियलिस्टिक है बट जस्ट एग्जांपल के लिए, 173 फीट है तो उसका हाइट 170 फीट ही रहेगा, करेक्ट और नॉट। बट जब मैं रेशियो बताया तो वेदर आई हैव टोल्ड एनी यूनिट ऑफ मेजरमेंट इन दिस, नो, बट जो भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट रहेगा दोनों तीनों चारों क्वांटिटी के लिए वही यूनिट ऑफ मेजरमेंट रहेगा। बट टू एक्सप्रेस अ रेशियो वेदर देयर इज एनी रिक्वायरमेंट ऑफ अ यूनिट, टू एक्सप्रेस अ रेशियो वेदर देयर इज एनी रिक्वायरमेंट ऑफ अ यूनिट, नो। रेशियो ऑफ माय एज टू हर एज इज 7:4, माय एज टू हर एज इज बोलो 7:4। मैंने बोला क्या 7:4 इयर्स में है, मंथ्स में है, डेज में है, बोला क्या? बट स्टिल आई हैव कंपेयर्ड टू क्वांटिटीज और नॉट, माय एज एंड हर एज आई हैव कंपेयर्ड और नॉट। तो रेशियो इज हां बोलो अ कंपैरिजन ऑफ टू और मोर क्वांटिटीज विच आर ऑफ सेम टाइप विच आर एक्सप्रेस इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट। बट रेशियो एक्सप्रेस करने के लिए यूनिट ऑफ मेजरमेंट की जरूरत है क्या? नहीं। रेशियो मतलब रेशियो में ये क्या बोल रहा है, बोथ शुड बी इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट, बट रेशियो माय एज
to his age is 7:4. My income to his income is 7:9. कहाँ है मुझे 7:9 में lakhs, crores कुछ है क्या इसमें? नहीं. तो ratio can be expressed without a unit. Ratio can be expressed without a unit. But जब आप comparison start करोगे तो first term को जो unit of measurement apply किया आपने, compulsory second term को भी same unit of measurement apply करना पड़ेगा. तो write down, ratio can be expressed without unit of measurement. Ratio can be expressed without unit of measurement. रेशियो कैन बी एक्सप्रेस विदाउट यूनिट ऑफ मेजरमेंट. हाँ, बट क्वांटिटी जब आप बता रहे हो इंडिविजुअली, बाद में यूनिट ऑफ मेजरमेंट पिक्चर में आएगा. रेशियो ऑफ माय एज टू सुशील्स एज इज लेट अस से 35:34. इसमें है क्या यूनिट कहीं पे? नहीं. बट माय एज इज 35, ये बोलना गलत होगा, क्योंकि मुझे कुछ ना कुछ तो ईयर्स मंथ्स बताना पड़ेगा ना बाद में. Yes or no? बाद में क्वांटिटी शुड बी एक्सप्रेस विदाउट विथ अ यूनिट, बट रेशियो कैन बी एक्सप्रेस विदाउट यूनिट ऑफ मेजरमेंट. रेशियो कैन बी एक्सप्रेस विदाउट यूनिट ऑफ मेजरमेंट. देयरफोर रेशियोज आर यूनिट फ्री. रेशियोज आर यूनिट फ्री. देयरफोर रेशियोज आर यूनिट फ्री. एग्जाम्पल, इफ राम्स एज is 40 years and Shyam's age is 24 months. Shyam's age is how much? Bolo. 24 months. Then ratio of age of Ram and Shyam is, ध्यान दे रहे हो क्या? रेशियो ऑफ एज ऑफ राम एंड श्याम इज, हां बोलो, 40:2. 40:2 समझा क्या आपको? कैसे? 40 इयर्स एंड वो जो 24 मंथ्स है वो 2 इयर्स हो गए. यस और नो? मैं ऐसे बोल सकता था क्या 40:24? नहीं. क्यों? फिर उसका इंटरप्रिटेशन क्या होता? अगर राम 40 इयर्स ओल्ड है तो श्याम 24 इयर्स ओल्ड है, ऐसे हो जाता. तो इट इज 40:2 और नॉट? यस और नो? यस और नो? विच कैन अल्सो बी रिटन एज, विच कैन, बोलो, अल्सो बी, बोलो बच्चो, रिटन एज 20:1 इन सिंपलेस्ट फॉर्म. इन, बोलो, सिंपलेस्ट फॉर्म. तो 40:2 मतलब ही 20:1 हुआ ना? यस और नो? इसका मतलब राम का एज 20 इयर्स है बोला क्या हमने? नहीं. बट कैन आई से एटलीस्ट कि राम का एज श्याम के एज के 20 टाइम्स है? अगर राम का एज 20x है तो श्याम का एज क्या है फिर? एक्स. श्याम का एज क्या है? एक्स. तो अगर राम का एज 20x डेज है तो श्याम का एज एक्स डेज ही हुआ. अगर राम का एज 20x ईयर्स है तो श्याम का एज एक्स ईयर्स हुआ. करेक्ट और नॉट? अगर राम का एज 20x मंथ्स है तो श्याम का एज एक्स मंथ्स हुआ. राम का एज अगर 20x, समझ रहे हैं ना, 20x क्वार्टर्स है तो श्याम का एज, बोलो, एक्स क्वार्टर्स होगा. यस और नो? तो दोनों में यूनिट ऑफ मेजरमेंट बाद में सेम ही आएगा. तो रेशियो लिखने के लिए यूनिट ऑफ मेजरमेंट की जरूरत नहीं थी. बट लेटर ऑन वंस वी एक्सप्रेस अ क्वांटिटी, दोनों में से एक क्वांटिटी जब हमें एक्सप्रेस करना है तब वी हैव टू टेल द यूनिट ऑफ मेजरमेंट. करेक्ट और नॉट? तो समझ में आ गया अभी तक क्या क्या पढ़ा हमने, बताओ रेशियो में. हाँ बोलो फटाफट. रेशियो इज अ फ्रैक्शन, इट इज यूज फॉर कंपेरिजन. तुम पार्टिसिपेटिव रहोगे तो बहुत मजा आएगा. हमें एंड तक ऐसा लगेगा कि यह सिलेबस कुछ भी नहीं है. आप समझ रहे हो? टुडे इज डे नंबर 1, बट वी विल बिकम यूज्ड टू इट. ऐसा मजा आएगा तुम्हें पढ़ने के लिए. आप समझ रहे हो क्या? मजा कब आएगा? अगर आप जो कंप्लीट हुआ है वो आप घर जाके पढ़ोगे, तुरंत फिनिश करोगे, डाउट आके पूछोगे, मजा आएगा ना ये. लर्निंग इज अ वेरी गुड प्रोसेस. एक्वायरिंग नॉलेज इज वेरी इंटरेस्टिंग प्रोसेस, है या नहीं है? पर्टिकुलरली एट दिस एज. करेक्ट और नॉट? तो अगर ये प्रोसेस आप इंजॉय करोगे तो नथिंग लाइक दैट. हाँ चलो बोलो. रेशियो इज बेसिकली अ फ्रैक्शन, इट इज यूज्ड फॉर कंपैरिजन ऑफ टू और मोर क्वांटिटीज विच आर ऑफ सेम टाइप विच आर एक्सप्रेस्ड इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट विच आर एक्सप्रेस इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट. तो हमने बॉक्स में लिखा है सेम टाइप का क्वांटिटी होना जरूरी है
and express in the bolo same unit of measurement. Ratio can be expressed without unit of measurement. Ratios are unit free. Ratios are unit free. Likho next. If ratio of A and B's income is 3:5. If ratio of A and B's income is, bolo, 3:5. If A earns 4.50 crores in a year, if A earns 4.50 crores in a year, find B's income. हो जाएगा क्या सवाल आपसे? Find B's income. बोलो, A का earning कितना है? 4.50. तो B का कितना होगा? बताओ. कितना? 6 crores. 7.50 crores होगा. Yes or no? बहुत basic question है ये तो. School level का ही question है ना ये. If ratio of A and B's income is how much? 3:5. A earns 4.50 crores a year. Find out B's income. तो अब ऐसे कर सकते हैं हम लोग. अब बताओ, what is the ratio of A and B's income? बोलो. 3:5. तो हम ऐसे मान लेते हैं, if A's income, हम पूरा डिटेल में सॉल्व करते हैं यहाँ पे. हम नो डाउट बाद में एग्जाम में हम कोई ऐसे डिटेल में लिखने वाले कि ऑब्जेक्टिव टाइप हमारा एग्जाम है, बट हम जाएंगे थोड़ा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मोड पे शिफ्ट हो जाएंगे. अभी तो जैसे हम थियोरटिकल पेपर सीखते वैसे करेंगे फिलहाल, तो चलेगा ना? हमारे नोट्स तो हमने वैसे ही कंप्लीट बनाना चाहिए. If A's income is 3x, then हम बोलो B's income is 5x. Do you agree my friends? अच्छा, if A's income is 3m लिखा होता मैंने, तो B's income क्या होता? 5m. If A's income is 3y लिखा होता, तो B's income क्या होता? 5y. Correct or not? इसका मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता. 3:5 को I can write as 3x is to 5x. I can write it as 3m is to 5m. Correct or not? Okay. तो if A's income is 3x, what is B's income? 5x. Okay. तो अब बताओ, as per given data, tell me my friends, whether 3x is equal to 4.50 crores. 3x is equal to, मतलब ये 3x क्या था? A का income जो हमें दिया था 4.50 crores. तो x is how much? 1.50 crores. X is 4.50 divided by 3. 4.50 divided by 3 समझता है ना? नहीं समझता है तो करने का कैलसी पे. समझता है? Is it 1.50 crores? Therefore, बोलो B's income is equal to, बोलो B's income क्या रहेगा? B's income कितना है? 5X. तो 5 into X कितना है? बोलो 1.50 crores. तो क्या आंसर आ रहा है? बोलो 7.50 crores. 7.50 crores is B's income. समझा क्या बच्चों? 7.50 is B's income. Tough question था क्या? समझा आपको? तो ratio of quantity A to quantity B can be written as A is to B. Yes or no? Yes. Ratio of quantity A. Quantity, बोलो, A टू क्वांटिटी बी. फिर वो क्वांटिटी मतलब एज रहेगा, इनकम रहेगा, कुछ भी रह सकता है. समझ रहे हैं ना? रेशियो ऑफ क्वांटिटी ए टू क्वांटिटी बी कैन बी रिटन एज ऐसे लिखा जाता है उसको. ए इज टू बी ऐसे लिखा जाता है ना? अच्छा, उसको मैं ए डिवाइडेड बाय बी ऐसे लिख सकता हूं क्या? ए इज टू बी को मैं ए डिवाइड बाय बी ऐसे भी लिख सकता हूं. 3 डिवाइड बाय 5 मतलब एज वेल एज 3:5 हुआ ना? Yes or no? Ratio of quantity A to quantity B can be written as A is to B or A divided by B, where A is the first term, and first term can be called as antecedent. First term of the ratio is known as antecedent, and B is the second term, which can also be called as consequent. Second term of the ratio can also be called as consequent. So ratio of quantity A to quantity B can also be written as A is to B.
or a divided by b, where a is the first term which is also known as antecedent and b is the second term which is also known as consequent. So first term of the ratio is known as, samjho aisa question hai exam mein, first term of the ratio is known as antecedent, consequent, both of these, none of these. Kya answer hai? Antecedent. Second term of the ratio is known as consequent. Second term of the ratio is known as consequent. Chalo ye basic samjha hai sabko? Koi doubt hai kya? पक्का? ओके लिखो और एक क्वेश्चन लिखो. अब समझ रहे हो ना, जनरली हम नोट्स में ये सब कुछ लिखते हैं ऐसे. समझ रहे हैं क्या? ऐसे पांच छह नोटबुक आपके भर जाएंगे एंड तक. समझ रहे हैं क्या? जिसमें हर फॉर्मूला आएगा, हर टाइप के क्वेश्चंस आएंगे एंड ऑल दोज थिंग्स. टाइम है हमारे पास पढ़ने के लिए? थोड़ा टाइम देके करना पड़ेगा ना मैथमेटिक्स. जनरली कुछ कुछ लोगों का अप्रोच कैसे रहता है, फिफ्थ स्टैंडर्ड में मैथ्स बहुत टफ जा रहा है, फिर सिक्स में मैथ्स बहुत टफ जा रहा है, सेवन्थ में बाकी सब तो ठीक है, मैथ्स बहुत टफ जा रहा है, एट्थ में बाकी तो मैनेज कर रहा हूँ मैं, मैथ्स बहुत टफ जा रहा है. अच्छा, वो एक पर्टिकुलर चीज़ है जो टफ जा रही है, तो क्या करना पड़ेगा बच्चों? उसको तो उसको सामने से फेस करके उसको ईजी करना पड़ेगा ना. हम लोग सालों साल अगर बोलेंगे बहुत टफ हो रहा है, बहुत टफ हो रहा है, तो क्या करना पड़ेगा? तो इसका मतलब ही हुआ कि हम कुछ करना नहीं चाहते. समझो मैं एक बैट्समैन हूँ, समझो मुझे पुल शॉट बहुत अच्छे से खेलने आता है, हुक करना बहुत अच्छे से करना आता है, मैं स्क्वेयर ड्राइव बहुत अच्छे से खेलता हूँ. समझ रहा है कि नहीं? बट मुझे कट करना नहीं आ रहा है. क्या नहीं आ रहा है? कट करना नहीं आ रहा है या स्वीप करने नहीं आ रहा है. तो अब मैंने क्या करना चाहिए? मैं बहुत अच्छा बैट्समैन हूँ, मैं इंडियन टीम में हूँ आज, अब क्या सीखना? राइट, एंड हर बॉलर मेरी वीकनेस जानता है एंड उसी टाइप का बॉल डाल रहा है मुझे. मैं कट करने जा रहा हूँ, थर्ड मैन पे कैच दे रहा हूँ या स्लिप में कैच दे रहा हूँ, अब क्या करूँ मैं? हर रोज उठे रिपोर्ट रहा है, कट करने में प्रॉब्लम है यार, है कि नहीं? स्वीप करने में प्रॉब्लम है यार. वो बोलेंगे इतने इंपॉर्टेंट मैच में तुम आउट हो गए टाइम पे, स्वीप करने में प्रॉब्लम है यार, बाकी सब आता है यार. मेरा स्क्वेयर ड्राइव देखा क्या तुमने? कितने दिन इंडियन टीम में रहेगा बैट्समैन तुम बताओ? चार मैच बस हो गए, तुरंत रिप्लेसमेंट आ जाएगा उसका, यस और नो? तो क्या करना पड़ेगा उसको? प्रैक्टिस करना पड़ेगा, है कि नहीं? नेट में खड़ा रहना पड़ेगा, बॉलर को डालना पड़ेगा, बॉलर को बोलना पड़ेगा चल भाई इस टाइप के बॉल डाल, अभी आज अभी 8 बजे सुबह के, हाँ चल दोपहर में 1 बजे तक मैं कंटिन्यूस जो भी रहे मैं हर बॉल को कट करूंगा, करेक्ट और नॉट? या स्वीप करूंगा, चल प्रैक्टिस करना है अपने को, है कि नहीं? ऐसे प्रैक्टिस करना पड़ेगा, राइट, महीनों भर प्रैक्टिस करना पड़ेगा तब जाके कुछ बात बनेगी, है या नहीं? बट हम लोग फिफ्थ में क्या बोलते थे? मैथ्स बहुत टफ है. सिक्स में क्या? मैथ्स तो फाड़ा सा उगड़े. सेवन्थ में मैथ्स इज सो डिफिकल्ट. एट्थ में मैथ्स तो इम्पॉसिबल होते जा रहे डे बाय डे, करेक्ट और नॉट? इलेवन ट्वेल्व में किसी ने देखा रहेगा डेरिवेटिव इंटीग्रेशन, बाप रे ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन है, है कि नहीं? भाई उसको सामने से फेस करना पड़ेगा तो इजी होगा ना वो, है या नहीं? तुम्हें से कोई साइंस में आया रहेगा, अब डे नंबर आज में अकाउंटिंग का एक्सपर्ट हो जाएगा क्या? नहीं. तो क्या करना पड़ेगा वापस उसको? धीरे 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 इजी करना पड़ेगा ना. मैं साइंस से आया यहां पे, क्या डायरेक्टली राइट बना दिया क्या कंपनी फाइनल अकाउंट्स? क्या क्या होगा? पहले दिन सीखा भाई कौन सा नॉमिनल अकाउंट होता है, पर्सनल अकाउंट होता है, रियल अकाउंट होता है, क्या डेबिट करते हैं, क्या क्रेडिट करते हैं, जनरल लेजर मतलब क्या, जर्नल मतलब क्या, ट्रायल बैलेंस मतलब क्या, बैलेंस शीट मतलब क्या, अकाउंटिंग एंट्री क्या होता है, डेबिट का मतलब क्या होता है, क्रेडिट का मतलब क्या होता है, यहां से स्टार्ट करना पड़ेगा ना तो ही बात बनेगी ना एक दिन, है सर नो? कोई भी चीज बेसिक से स्टार्ट करना पड़ेगा ना, है कि नहीं? उसके लिए क्लास में हर रोज आना, नोट्स कंप्लीट रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. समझ रहे कि नहीं? मैं जो भी पढ़ाऊंगा आपको हर रोज वो हर चीज लिख के दूंगा, हर चीज लिख के दूंगा. मैथ्स में लिखने का प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है. ऐसा कोई हिस्ट्री ज्योग्राफी तो मैं नहीं पढ़ा रहा हूं कि मैं आपको मस्त तो यहां पर 1:30 बजे प्रवचन चालू किया, 3:30 बजे खत्म हो गया, आप भी ऐसा मस्त कर रहे हो बीच बीच में ऐसे राधे राधे, है कि नहीं? ऐसा तो है नहीं. यहां पर मैथ्स में तो लिखना पड़ेगा ना यहां पर, है कि नहीं? तो चलो, रेशियो ऑफ क्वांटिटी ए टू क्वांटिटी बी कैन ऑल्सो बी रिटन एज ए इज टू बी. लिखा है ना आपने? लिखा है कि नहीं? और ए डिवाइडेड बाय बी, वेर ए इज द फर्स्ट टर्म विच इज ऑल्सो नोन एज एंटीसीडेंट एंड बी इज द सेकंड टर्म विच इज ऑल्सो नोन एज कॉन्सिक्वेंट, विच इज ऑल्सो नोन एज कॉन्सिक्वेंट. राइट ऑन, रेशियो ऑफ ए बी सीज हाइट इज 8:9:11. 8:9:11. If B's
height, if B's height is 153 centimeters, B's height is how much? Bolo, 153 centimeter. Find A and C's height. आप find करोगे क्या? A और C का height क्या है? ये हमें find करना है. बहुत बेसिक से स्टार्ट करते हैं हम लोग. जैसे देखो, अब किसी ने रेशियो अगर इसके पहले पढ़ा है तो उसके लिए तो बोरिंग काम है ये. बट मैंने क्या बोला था कल, हम एज्यूम कर रहे हैं कि किसी ने इसके पहले पढ़ा ही नहीं है, है कि नहीं? कोई चैप्टर में तुम्हारे लिए भी काम में आएगा ना ये अप्रोच. कुछ कुछ चैप्टर में लगेगा स्टूडेंट को कि नहीं सर मैं तो कितना होशियार हूं, क्या बेसिक क्वेश्चन ले रहे हो. आएंगे भाई, तुम्हारे लेवल के भी चैप्टर्स आएंगे, है कि नहीं? मुझे ये हो कि 15 साल के बाद में भी एक और प्रॉब्लम सॉल्व कर ही रहा हूं ना मैं, है कि नहीं? ओके चलो. रेशियो ऑफ एबीसी इज 8:9:11. इफ बीज हाइट इज 153 सेंटीमीटर, फाइंड ए एंड सीज हाइट. फाइंड ए एंड सीज हाइट करना है क्या सवाल बच्चों? हाँ बोलो, फिर बोलो. लेट अस एज्यूम, बोलो, ए कॉमा बी कॉमा सीज हाइट इज एट एक्स, बोलो, कॉमा 9x कॉमा 11x सेंटीमीटर्स रिस्पेक्टिवली. चलेगा क्या? रिस्पेक्टिवली मतलब ए का हाइट कितना हुआ 8x सेंटीमीटर, बी का कितना हुआ 9x सेंटीमीटर्स, एंड सी का 11x सेंटीमीटर. करेक्ट, एज पर गिवन डेटा. अब मैं यहां पे लिख रहा हूं एज पर गिवन डेटा. एग्जाम में क्या रफ में लिखने वाले थे कि आप एज पर गिवन डेटा, वो तो कैलकुलेशन करेंगे ना फटाफट. एज पर गिवन डेटा क्या दिया था आपको डेटा में? बी का हाइट दिया था, दिया था ना? एज पर गिवन डेटा बोलो क्या दिया आपको? 9x इज इक्वल टू 153 सेंटीमीटर्स, देयर फॉर एक्स इज इक्वल टू, बोलो कितना है? 17 सेंटीमीटर्स. एक्स इज हाउ मच? 153 डिवाइड बाय 9, इज इट 17 सेंटीमीटर्स? यस और नो? देयर फॉर, हाँ बोलो, एज हाइट, ए का हाइट कितना होगा? ए का हाइट 8x सेंटीमीटर है, मतलब 8 × 17 कितना? 136 सेंटीमीटर. एंड सीज हाइट, हाँ बताओ, सी का हाइट कितना था? 11x था ना, तो 11x इज इक्वल टू 11 × 17 कितना था? 187 सेंटीमीटर. तो सी का हाइट है 187 सेंटीमीटर्स. होपफुली अंडरस्टूड दिस. तो एक क्वांटिटी, अभी देखो जो मैंने रेशियो बताया था 8:9:11 उसमें मैंने सेंटीमीटर्स तक आपको एक्सप्रेस नहीं किया था ना यार. बट रेशियो इज एक्सप्रेस विदाउट यूनिट ऑफ मेजरमेंट और नॉट, बट लेटर ऑन ए का हाइट इज 8 ऐसे नहीं बोल सकता हूं मैं. ए का हाइट आई हैव टू टेल विद सम यूनिट ऑफ मेजरमेंट और नॉट. क्वांटिटीज आर एक्सप्रेस्ड विद यूनिट ऑफ मेजरमेंट, बट रेशियो इज यूनिट फ्री. बट रेशियो इज यूनिट फ्री. रेशियो ऑफ माई एज टू सुशील्स एज इज 3:5. अगर ऐसे मैंने बोल दिया तो यहां पर मैंने मेरा एज या उसका एज बताया नहीं है, बट एटलीस्ट आई हैव कंपेयर्ड टू एजेस और नॉट. एटलीस्ट आई हैव कंपेयर्ड टू एजेस और नॉट. रेशियो ऑफ माई इनकम टू सुशील्स इनकम इज, मैंने अगर समझो बोल दिया कि 8:11, इसका मतलब मेरा इनकम अगर 8 लाख है तो उसका 11 लाख है, मेरा इनकम अगर 8 करोड़ है तो उसका 11 करोड़ है, मेरा इनकम अगर 800 करोड़ है तो उसका इनकम 1100 करोड़ है. बट जब रेशियो मैंने बताया 8:11, देर वॉज नो यूनिट ऑफ मेजरमेंट इन मेंशन इन अ रेशियो. बट क्वांटिटीज आर एक्सप्रेस लेटर ऑन विद द यूनिट ऑफ मेजरमेंट, बट रेशियोज आर यूनिट फ्री. रेशियोज आर यूनिट फ्री, समझा ना आपको? ओके, तो ये बोलना सही है क्या बताओ? ए इज टू बी कैन अल्सो बी रिटर्न एज, कैन बोलो, अल्सो बी रिटर्न एज, ए इज टू बी कैन अल्सो बी रिटर्न एज ए के इज टू बी के. डू यू एग्री? ए के इज टू बी के. और कैन आई से इट कैन अल्सो बी रिटर्न एज ए बाय के इज टू, बोलो, बी बाय के. इट कैन अल्सो बी रिटर्न एज ए बाय के इज टू बी बाय के. डू यू एग्री माई फ्रेंड्स? प्रोवाइडेड के इज नॉट जीरो. के जीरो नहीं हो सकता, नहीं तो बोलोगे 5:7 इज ऑल्सो रिटर्न एज 0:0. दोनों टर्म को मैंने 0 से मल्टीप्लाई कर डाला. यस और नो? ऐसे तो नहीं चलेगा ना. प्रोवाइडेड दैट के इज नॉट 0, ए इज टू बी कैन ऑल्सो बी रिटर्न एज ए के इज टू बी के, और ए बाय के इज टू बी बाय के, प्रोवाइडेड के इज नॉट 0. एग्जाम्पल, ध्यान दे रहे हो क्या? 5:7 कैन ऑल्सो बी रिटर्न एज, कैन ऑल्सो बी रिटर्न एज, बोलो आप मुझे, मैं सही लिख रहा हूं क्या बताओ आप? 50:70, यस और नो? एक काम करो, 50 एंड 70 दिख रहा है क्या आपको?
दोनों को 5 से डिवाइड करो. हाँ क्या था, दोनों को 5 से डिवाइड किया तो 10:14. तो ये सेम रेशियो हुआ या अलग हुआ? सेम. मतलब कोई रेशियो को दोनों, कोई रेशियो के ऑल द टर्म्स कैन बी मल्टीप्लाइड और डिवाइडेड बाय सेम नॉन जीरो नंबर. समझा नहीं आपको? ऑल द टर्म्स ऑफ द रेशियो कैन बी मल्टीप्लाइड और डिवाइडेड बाय सेम नॉन जीरो नंबर विदाउट चेंजिंग द मीनिंग ऑफ दैट रेशियो. यस और नो? तो अगर मैंने बोल दिया कि 5:7, समझो किसी क्वेश्चन का मेरा आंसर आया 5:7 एंड ये स्टूडेंट बोला कि नहीं सर 5:7 नहीं आंसर, 10:14 है, तो हम दोनों एक ही बोल रहे हैं ना. आर्गुमेंट किस बात का है फिर? 10:14 मतलब ही 5:7. कोई बोला नहीं सर तुम दोनों का आंसर रॉन्ग है, 50:70 इज द करेक्ट आंसर. तो वो भी तो यही बोल रहा है ना यार. आपको कुछ लोगों को लग रहा है नहीं सर 50:70 में पहला क्वांटिटी 50 है, इधर 5 है. भाई रेशियो है ये, 50:70 बोलो या 5:7 बोलो, इट इज वन एंड द सेम ओनली और नॉट? आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? तो इट कैन ऑल्सो बी रिटन एज 10:14. कैन दिस ऑल्सो बी रिटन एज 55:77? यस और नो? क्या किया, दोनों टर्म्स को 11 से मल्टीप्लाई कर दिया. 5:7 दोनों टर्म्स को बोलो 11 से मल्टीप्लाई कर दिया, करेक्ट और नॉट? कैन दिस ऑल्सो बी रिटन एज 100:140? क्या किया, पहला जो रेशियो दिया था 5:7 दोनों टर्म को 20 से मल्टीप्लाई कर दिया. यस और नो? कैन दिस ऑल्सो बी रिटन एज 0.50:0.70? यस. 5 एंड 7 दोनों को 10 से डिवाइड कर दिया. यस और नो? कुछ जाता है क्या दिमाग में? कैन दिस ऑल्सो बी रिटर्न एज 5000:7000? 5000:7000. यस और नो? कैन दिस ऑल्सो बी रिटर्न एज 45:63? यस. 5:7 को क्या किया बोलो, दोनों टर्म्स को 9 से मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों टर्म्स को 9 से मल्टीप्लाई कर दिया. यस और नो? कैन दिस ऑल्सो बी रिटर्न एज 4.50:10.50? चेक करो, 4.50:10.50 ऐसे लिख सकता हूं क्या मैं? अब कैसे करते हैं देखो, 4.50:10.50 ये 5:7 है क्या ये चेक करने के लिए, ये 5:7 है क्या ये चेक करेंगे. ध्यान दे रहे हो क्या? समझो मैंने ऐसे लिखा है, अब सही है क्या नहीं मैं नहीं जानता. 5:7 क्या लिखा है मैंने, 4.50:10.50. अब आपको इसका सिंपलेस्ट फॉर्म में लाना पड़ेगा ना, या कैसे चेक करने का, ध्यान दे रहे हो क्या? 4.50 ले लो कैलसी पे, कैलसी पे ले लो 4.50, कैलकुलेटर है क्या? 4.50. ये कैलकुलेटर पे बहुत सारे ट्रिक है, बहुत सारे फंक्शन है जो आपको पता नहीं है, वो मैं सब धीरे धीरे एक्सप्लेन करूंगा, डोंट वरी अबाउट इट. 4.50 लिया क्या आपने, डिवाइडेड बाय फाइव किया क्या आपने, इंटू 7, मतलब अगला टर्म आना चाहिए ना अभी. 5:7 को लिख रहे हैं ना हम लोग, कितना था बोलो, 6.3. तो अगर मैंने यहां पे 4.50:6.3 लिखा होता तो ये आंसर करेक्ट होता. समझा या नहीं? यस और नो? तो ही दिस रेशियो इज 5:7, बट अभी जो मैंने लिखा था वो गलत था ना फिर. समझा क्या मेरे भाई? तो ये क्या था बोलो, 4.50:6.30. इसका सिंपलेस्ट फॉर्म 5:7 आएगा ना फिर, इसका सिंपलेस्ट फॉर्म 5:7 आएगा कि नहीं? कुछ जा रहा है क्या दिमाग में? यस और नो? ओके अब बताओ, कैन दिस बी रिटन एज 150:210? कैन दिस बी रिटन एज 150:210? अच्छा, 150:210 5:7 है क्या, चेक करने के लिए बहुत सिंपल है. पहला क्वांटिटी लेने का, डिवाइड बाय 5, इंटू 7 करने का, दूसरा क्वांटिटी आना चाहिए इफ इट इज 5:7. समझा या नहीं? पहला क्वांटिटी डिवाइडेड बाय 5 इंटू 7 किया तो अगला टर्म आ गया, तो ये दिस इज एक्चुअली 5:7 है क्या फिर ये 5:7? यस, इट इज 5:7 और नॉट? कुछ जाता है क्या दिमाग में? नाउ टेल मी, कैन दिस ऑल्सो बी रिटर्न एज 2.50? क्या बोलो, 2.50:3.50? कैन दिस ऑल्सो बी रिटर्न एज 2.50:3.50? सही है कि बताओ, कैसे किया? 2.50:5:7 अगला टर्म आ गया क्या, इट मीन्स इट इज 5:7. तो ऐसे बहुत सारे फॉर्म्स में ये लिखा जा सकता है ना. 5:7 लिखने का एक ही तरीका है क्या फिर? नहीं, बट इसका सिंपलेस्ट फॉर्म इज 5:7. सिंपलेस्ट फॉर्म इज 5:7, करेक्ट और नॉट? तो ये a इज टू b कैन ऑल्सो बी रिटन एज ak:bk और ab:k प्रोवाइडेड k इज नॉट जीरो. तो इसी को मैं टेक्सचुअल फॉर्म में ऐसे बोल सकता हूं क्या, ऑल द टर्म्स ऑफ अ रेशियो कैन बी मल्टीप्लाइड
all the terms of a ratio can be multiplied or divided. All the terms of the ratio can be multiplied or divided by same non-zero number. All the terms of the ratio can be multiplied or divided. Matlab A is to B is to C can also be written as AK is to BK is to CK. A is to B is to C can also be written as AM is to BM is to CM. Provided that KM जिससे भी आप multiply कर रहे हो that term is not zero. तो क्या लिखा मैंने? All the terms of the ratio can be multiplied or divided by same non-zero number without changing the meaning of that ratio. Without, बोलो, changing the meaning of that ratio. Without changing the meaning of that ratio. Correct or not? Ratio 10 is to 15 can also be written as ratio 10 is to 15 can also be written as 2 is to 3. Correct or not? इसके नीचे लिखो, these two ratios बोलो आर सेम, ओनली फॉर्म इज डिफरेंट. फॉर्म मतलब समझते हैं ना, द फॉर्म इन विच दे आर रिटर्न. ये 2:3 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, यस और नो? तो 10:15 एंड 2:3 ये दो रेशियो अलग है या सिर्फ द फॉर्म इन विच दे आर रिटर्न इज डिफरेंट? द फॉर्म इन विच दे आर रिटर्न इज डिफरेंट. करेक्ट और नॉट? बट द रेशियो इज सेम ओनली ना. करेक्ट और नॉट? तो जनरली रेशियो इज रिटर्न इन द सिंपलेस्ट फॉर्म. जनरली बोलो, रेशियो इज रिटर्न इन सिंपलेस्ट फॉर्म. लिखो, जनरली रेशियो इज रिटर्न इन सिंपलेस्ट फॉर्म. जनरली रेशियो इज रिटर्न इन, बोलो, सिंपलेस्ट फॉर्म. जनरली रेशियो इज रिटर्न इन द सिंपलेस्ट फॉर्म. सिंपलेस्ट फॉर्म को लाइक करो, जनरली रेशियो इज रिटर्न इन द सिंपलेस्ट फॉर्म. कुछ थोड़ा बहुत तो समझ रहा है कि बच्चों? ये लग रहा है बहुत ही डेंजरस रहने वाला है अगला आने वाला समय, ऐसा लग रहा है क्या? जनरली रेशियो इज रिटर्न इन इट्स, बोलो, सिंपलेस्ट फॉर्म. चलिए काम करता हूं, मैं आपको 2 मिनट टाइम देता हूं. अभी पहले से आपने यहां तक जो लिखा है वो एक बार पढ़ लोगे क्या? नो डाउट, आई नो कि दिस इज वेरी इजी चैप्टर, बट यहां से हम लोग अपना अप्रोच रखेंगे कि जो भी हो रहा है वो इधर ही फिनिश कर देंगे. समझाया नहीं? डाउट रहा तो हम क्लास में ही पूछ के यहां पे ही खत्म करेंगे, ये अप्रोच रखेंगे ना. चलो, हो गए क्या? हो गए क्या? ओके, जनरली रेशियो इज रिटन इन अ सिंपलेस्ट फॉर्म, ऐसे लिखा है ना हमने. तो एक सिंपल टेबल बनाते हैं हम लोग.
मैं आपको कोई दो क्वांटिटीज दे दूंगा, ठीक है, दो क्वांटिटीज, चलेगा क्या? एंड वो दो क्वांटिटीज का हम रेशियो फाइंड करेंगे इन सिंपलेस्ट फॉर्म. रेशियो कौन से कैसे फाइंड करेंगे? इन सिंपलेस्ट फॉर्म. ऐसा टेबल बनाओ आप में ले दो क्वांटिटीज एंड रेशियो इन सिंपलेस्ट फॉर्म. ओके, जैसे कि समझो टू क्वांटिटीज है यहाँ पे, थ्री आवर्स पहला क्वांटिटी है एंड समझो दूसरा क्वांटिटी है 55 सेकेंड्स. तो ये दो क्वांटिटी का रेशियो आप बता पाओगे ना मुझे इन सिंपलेस्ट फॉर्म? पहला क्या है बोलो? 3 आवर्स एंड अगला है 55 सेकेंड्स. करेंगे सवाल हम लोग ये फिर 3 आवर्स, तो इसका रेशियो 3:55 होगा क्या? 3:55 होगा क्या? क्यों नहीं होगा? ये 3 आवर्स है, 55 सेकेंड्स है, नहीं चलेगा ना ये, यस और नो? तो क्या करना पड़ेगा आपको? ये आवर्स को सेकंड्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा या सेकंड्स को आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा? देन ओनली इट कैन बी एक्सप्रेस ना, यस और नो? तो चलो एक मिनट ध्यान दो. अब इसको मैं ऐसे बोल सकता हूं क्या, ये जो 3 आवर्स थे तो 3 × 60 करूंगा मैं तो ये मिनट्स हो जाएंगे, मतलब 180 मिनट्स हो गए. 60 करूंगा तो ये सेकंड्स हो जाएगा. तो अब बताओ ये डेटा सेकंड्स में है और ये 55 ऑलरेडी सेकंड्स में है, तो अगर सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट आ गया तो मुझे लिखने की जरूरत नहीं है ना फिर, यस और नो? कुछ ज्यादा के दिमाग में? अब बताओ 3 × 60 × 60 का क्या आंसर आता है पहले बताओ मुझे, कल से पे करके 10,800. तो इज इट 10,800 × 55? ये रेशो है ना, बट इज इट सिंपलेस्ट फॉर्म? नो. तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लाने के लिए क्या करेंगे? दोनों टर्म्स को 5 से डिवाइड करेंगे. तो 10,800 / 5 करो, कैलकुलेटर है ना तुम्हारे पास, 2160:11. एंड बताओ कैन इट बी फर्दर सिंप्लीफाइड? मेरे ख्याल से और सिंप्लीफाई नहीं होगा ये, क्या होगा बताओ मुझे? 2160:11 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म और नॉट? यस और नो? अब आप लोग नहीं सर 10 से डिवाइड करो तो फिर फ्रैक्शन में जाएगा ना, जो फ्रैक्शन में जाएगा यू कैन नॉट कॉल इट एज अ सिंपलेस्ट फॉर्म, यस और नो? कोई बोलेगा नहीं सर दोनों को 10 से मल्टीप्लाई करो, वो तो सब हो सकता है भाई, मैं सिंपलेस्ट फॉर्म में पूछ रहा हूं रेशियो. तो सिंपलेस्ट फॉर्म इज 2160:11, समझ रहा है क्या सबको? 2160:11. चलो नेक्स्ट, 88 किलोमीटर्स एंड 25,000 मिलीमीटर्स का रेशो चाहिए. 88 किलोमीटर्स एंड 25,000 मिलीमीटर्स का आई वॉन्ट द रेशो. तो अब बताओ ये दोनों का रेशो मैं डायरेक्ट 88:25,000 ऐसे लिख सकता हूं क्या? नहीं. क्यों? यूनिट ऑफ मेजरमेंट सेम नहीं है. तो सुनो ध्यान से, तो एक काम करते हम किलोमीटर्स को मीटर्स में कन्वर्ट करते हैं या मिलीमीटर्स में कन्वर्ट करते हैं. ध्यान दोगे क्या यहां पे? तो 88 लिखा हुआ है, अच्छा 88 किलोमीटर्स है, इंटू 1000 करूंगा मैं तो क्या आएगा? मीटर्स में आएगा. ये 1 किलोमीटर इज 1000 मीटर्स, इज 1000 मीटर. इसका मतलब ये 88,000 मीटर्स हो गए. एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है, पता है क्या आपको? एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है. तो इंटू 100 किया मैंने तो किस में आया आंसर? सेंटीमीटर में आया कि नहीं? एंड एक सेंटीमीटर में बोलो 10 मिलीमीटर होता है. तुम्हारे स्केल पे देखा होगा आपने, एक सेंटीमीटर के अंदर 10-10 छोटी लाइन होते कि नहीं? तो इंटू 10 करूंगा तो किस में ऐसा आंसर आएगा? ये मिलीमीटर्स. तो अब बताओ ये जो क्वांटिटी आया दिस इज इन मिलीमीटर्स और नॉट? एंड आगे जो 25,000 है ये ऑलरेडी मिलीमीटर्स में है, यस और नो? तो अब बताओ ये दोनों का रेशियो अगर हम फाइंड करेंगे तो करेक्ट और नॉट? इट इज द रेशियो ऑफ 88 किलोमीटर्स एंड 25,000 मिलीमीटर्स, यू कैन से. बोलो कितना रहा ये? 88 पे कितने जीरो? 1, 2, 3, 4, 5, 6 बोलो 25,000. तो टेल मी, 3 जीरो अगर मैं कैंसिल कर देता हूं तो टेल मी इज इट 88,000 × 25? इज इट 88,000 × 25? यस और नो? 88,000 × 25 एंड 88,000 / 25 कर दो आप, कितना आता है? 88,000 / 25 बोलो 3520:1 इज द आंसर. दिस इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, 3520:1. टफ था क्या? 3520:1 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशियो और नॉट? आप लिख रहे हो ना बच्चों, टू क्वांटिटीज एंड रेशियो इन सिंपलेस्ट फॉर्म, समझ रहे क्या?
हम लोग थोड़ा नोट्स ठीक से बनाएंगे एंड देखो तुम्हारे एग्जाम में तुम्हारा हैंडराइटिंग तक किसी को पता नहीं चलने वाला मैथ्स में, समझ रहा है कि नहीं? सिर्फ तुम्हारा नॉलेज काम में आने वाला है कि नहीं? कुछ नहीं रहेगा एग्जाम में, ओएमआर शीट रहेगा ऐसे क्वेश्चन नंबर वन, सामने ऐसे चार सर्कल रहेंगे, ऊपर रहेगा ऐसे लिखा हुआ ए बी सी डी, समझ रहा है कि नहीं? ये क्वेश्चन नंबर टू थ्री फोर सबके सामने चार चार सर्कल रहेंगे, वन का आंसर सी है बस आपको इसको सर्कल कटे, समझ रहा है क्या? तुम्हारा हैंडराइटिंग तक किसी को पता नहीं चलने वाला है एज फार एज मैथ्स एंड इको एंड बीसीके का पेपर इज कंसर्न, सिर्फ तुम्हारे नॉलेज काम में आने वाला है, बराबर है कि नहीं? सिर्फ तुमने कितने अच्छे से पढ़ा है वो काम में आने वाला है। ओके नेक्स्ट इज 3 hours 5 minutes 8 seconds कॉमा 5 hours 10 minutes 12 seconds। पहला क्वांटिटी समझाना आपको क्या है, 3 hours 5 minutes 8 seconds एंड दूसरा क्वांटिटी है 5 hours 10 minutes 12 seconds। ये दो क्वांटिटी का रेशियो चाहिए मुझे इन अ सिंपलेस्ट फॉर्म। पहला क्वांटिटी क्या है, 3 hours 5 minutes 8 seconds एंड सेकंड क्वांटिटी इज 5 hours 10 minutes 12 seconds एंड आई वांट द रेशियो इन अ सिंपलेस्ट फॉर्म, आई वांट रेशियो इन अ सिंपलेस्ट फॉर्म। बोलो 3 hours 5 minutes 8 seconds। एक मिनट चलो ध्यान दो, यहां पे मैं सॉल्व करता हूं, आप बताओ बच्चों 3 hours मतलब 3 into 60 इतने मिनट्स हो गए, into 60 ये सेकंड्स हो गए, मतलब 3 hours के सेकंड्स हो गए ना ये, प्लस बोलो 5 minutes है तो 5 into 60 इतने सेकंड्स हो गए प्लस 8 seconds, ये पहला क्वांटिटी है, यस और नो? इज टू मतलब मैंने अभी ये जो डेटा लिखा है इट इज इन सेकंड्स और नॉट। अब बता मेरे भाई 3 hours जो है 3 into 60 minutes में हो गया, into 60 मतलब ये सेकंड्स में हो गया, और क्या था सामने इधर 5 minutes तो 5 into 60 सेकंड्स में हुआ ना ये, प्लस 8 तो सेकंड्स ही थे ऑलरेडी, यस और नो? हाँ चलो इधर क्या है बोलो 5 hours मतलब 5 into 60 ये सेकंड्स हो गए प्लस बोलो 10 into 60 ये सेकंड्स हो गए प्लस 12, डू यू एग्री? बताओ फिर पहला क्वांटिटी कितना आ रहा है, 60 into 60 into 3 ये 10,800 seconds आते प्लस 300 seconds प्लस 8 seconds तो टेल मी इज इट 11,108 seconds, इज इट 11,108 seconds? दोनों साइड में सेकंड्स में रिप्रेजेंट कर रहा हूं, समझा ना आपको? एंड राइट हैंड साइड बोलो 5 into 60 into 60 कितना आता है, 5 into 60 into 60 का आंसर 18,000 प्लस 600 प्लस 12 तो टेल मी इज इट 18,000 बोलो 612 seconds, 18,612 seconds। अच्छा बताओ ये जो अभी का रेशियो है इज इट इन सिंपलेस्ट फॉर्म या इट कैन बी फर्दर सिंप्लीफाइड? इट कैन बी फर्दर सिंप्लीफाइड। एक काम करो दोनों को तुम 4 से डिवाइड करो, पहले 11,108 डिवाइड बाय 4 कितना था, 2777 इज इट 2777 इज टू 18,612 डिवाइड बाय 4 कितना था, 4653। देखो और किसी से डिवाइड हो सकता है क्या, नहीं होगा 3 से भी, बराबर है ना? 3 से नहीं होगा, 7 से नहीं होगा, 13 से नहीं होगा, और कुछ नहीं होने वाला, बराबर है ना? सो दिस इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, 2777 is to 4653, 2777 is to 4653 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशियो। समझा क्या आपको ये, यस और नो? नेक्स्ट इज 8 feet 4 inches, 8 feet 4 inches इज टू 9 feet 2 inches, 9 feet 2 inches। डू यू नो द रिलेशनशिप बिटवीन फीट्स एंड इंचेस, क्या होता है बोलो? 1 foot is equal to 12 inches, 1 foot is equal to 12 inches, पता है क्या आपको ये? 1 foot is equal to 12 inches। इसके लिए कोई मैथ्स का सिलेबस पढ़ने की जरूरत नहीं, इसके लिए कॉमन सेंस की जरूरत है, हम दुनिया में रहते हैं तो कम से कम बेसिक पता होना चाहिए ना, है या नहीं? बोलो 8 feet and 4 inches एंड 9 feet and 2 inches, बोलो 8 feet मतलब कितने इंचेस हो गए फिर, 8 into 12 मतलब कितने हो गए, 96 inches प्लस 4 inches मतलब ये लेफ्ट हैंड साइड जो है 100 inches है,
हंड्रेड इंचेस है कि नहीं मेरे भाई? एट इंटू ट्वेल्व प्लस फोर, एट इंटू ट्वेल्व प्लस फोर, हंड्रेड इंचेस हुआ कि नहीं? एंड सामने बोलो नाइन फीट, मतलब नाइन इंटू ट्वेल्व कितना था? वन जीरो टू, वन जीरो एट प्लस टू, इज इट हंड्रेड एंड टेन इंचेस? वन जीरो एट प्लस टू, इज इट हंड्रेड एंड टेन इंचेस? तो रेशो क्या है फिर बोलो? टेन इज टू इलेवन, इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशो. टेन इज टू इलेवन इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ अ रेशो. होपफुली अंडरस्टूड दिस. कुछ तो थोड़ा बहुत समझा अभी तक का? फिर करेक्ट है. तो दो तीन जो भी आपको क्वांटिटीज दिए जाएंगे, फर्स्ट यू हैव टू ब्रिंग इट इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट. ऐसा कुछ तुम्हारे सिलेबस में भी है नहीं, ऐसा कुछ लिखा भी नहीं रहता है, बट एक जनरल कॉमन रेशियो मतलब क्या पता होना चाहिए हमें. क्या लिखा है उन्होंने? सिर्फ एक लाइन, रेशियो इज अ फ्रैक्शन विच इज बेसिकली यूज फॉर बोलो कंपेरिजन ऑफ टू और मोर क्वांटिटीज विच आर ऑफ सेम टाइप विच आर एक्सप्रेस इन द सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट. तो हम कोशिश किए यहां पे कि जो भी दो क्वांटिटीज है वो सेम यूनिट ऑफ मेजरमेंट में आ जाए, एंड देन वी हैव रिटन इट इन द सिंपलेस्ट फॉर्म. देन वी हैव रिटन इट इन द बोलो सिंपलेस्ट फॉर्म. समझा क्या? तो ये टेबल क्लोज कर देते हैं अभी, और एक टेबल बनाएंगे हम लोग. मैं आपको यहां पे रेशो बताऊंगा. क्या बताऊंगा? रेशो. एंड आप मुझे वो रेशो का सिंपलेस्ट फॉर्म बताएंगे. क्या बताएंगे? सिंपलेस्ट फॉर्म. मैं आपको रेशो दूंगा एंड यू हैव टू टेल मी सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ दैट रेशो. आई विल गिव यू द रेशो एंड यू विल टेल मी सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशो. यू विल टेल मी सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशो. ठीक है. तो रेशो इज, लेट्स से 35 इज टू 25. तो बताओ इसका सिंपलेस्ट फॉर्म आप बता पाओगे मुझे? बोलो 7 इज टू 5. क्या किया आपने? 5 से डिवाइड कर दिया दोनों को. यस और नो? ये उसका सिंपलेस्ट फॉर्म है. 35 इज टू 25 का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या है? 7 इज टू 5. ओके. देन 8 इज टू 80. 1 इज टू 10. ये उसका सिंपलेस्ट फॉर्म है या नहीं? 2.50 इज टू 2.75 का सिंपलेस्ट फॉर्म. देखो मैं एक यहां पे लिखने का तरीका बताता हूं, ध्यान दोगे क्या? यहां पे डायरेक्टली सिंपलेस्ट फॉर्म नहीं आता है, दो स्टेप में आता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, फाइनली हम सिंपलेस्ट फॉर्म लाएंगे ना. अच्छा सुनो, एक काम करते हैं, दोनों को हम 100 से मल्टीप्लाई करते तो क्या आएगा बोलो? 250 इज टू 275. अब मुझे पता चला कि नहीं, इट कैन बी फर्दर सिंप्लीफाइड. इट इज सिंपलर फॉर्म बट नॉट द सिंपलेस्ट, नॉट द सिंपलेस्ट. तो आप क्या करेंगे? दोनों को 25 से डिवाइड करते तो क्या आएगा फिर बोलो? 10 इज टू 11. दोनों को 25 से डिवाइड किया तो 10 इज टू 11 है कि नहीं है? या हो सकता था आप 5 से डिवाइड करते, 5 से डिवाइड करते फिर वापस 10 से डिवाइड करते तो ये आंसर आ ही जाता ना. 10 से वट एवर इट इज 5 से डिवाइड करते, वापस 5 से डिवाइड करते दो बार तो यही आंसर आ जाता. हमने फिर अंडरस्टूड दिस. जनरली यस बोलना रहा तो हाथ ऊपर करते नॉर्मली ऐसे लोग. हाउ मेनी ऑफ यू अंडरस्टूड इज द क्वेश्चन? टेल मी वेदर आंसर इज 10 इज टू 11. पक्का? ओके. नेक्स्ट इज 5.10 इज टू 10.86. 5.10 इज टू 10.86 का सिंपलेस्ट फॉर्म बताओगे आप? ये जो भी रेशोज है, विल यू टेल मी इट सिंपलेस्ट फॉर्म? 5.75 इज टू 6.85.
जो चार पांच क्वेश्चन आपके सामने आंसर, ये सबका आंसर लिख दिया क्या आपने? हो गए क्या? चलो बताओ, 5.10:10.86 का क्या सिंपलेस्ट फॉर्म है? कैन आई से दिस इज 510:10.1086, बट इट कैन बी फर्दर सिंप्लीफाइड। अब किसे डिवाइड करेंगे? 3 से डिवाइड करते हैं। हाँ बोलो, 3 से डिवाइड किया तो क्या आएगा? 170:362, बट ये और 2 से डिवाइड हो सकता है। हाँ करो, 2 से डिवाइड क्या आएगा? 85:181। कैन इट बी फर्दर सिंप्लीफाइड? नो। जो पहला टर्म था 510:10.1086, मेरे ख्याल से अगर आप पहले से 6 से डिवाइड करते तो यही आता। दोनों को 6 से डिवाइड करते तो यही आता ना, 85:181। हाउ मेनी हैव गॉट दिस आंसर? 85:181 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशियो। वेरी गुड। चलो नेक्स्ट, 750:1255 क्या करेंगे? पहले 5 से डिवाइड करो, क्या था 150:251। और डिवाइड होता है क्या कुछ? नहीं। तो दिस इटसेल्फ इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, 150:251। सही है कि नहीं बच्चों? चलो नेक्स्ट, 57:120:85:680। चलो सॉल्व करते, एक काम करो, पहले हम लोग 5 से डिवाइड करते, 57:120/5। हाँ करो, 57:120/5। 57:120 लिया ना आपने, डिवाइड बाय 5 कितना आता है? 11:424:85:680/5 बताओ कितना रहे? 17,170:136। एक काम करो, आप दोनों को 4 से डिवाइड करो, 11,424/4 कितना था? 2856, यानी इधर 17,136/4 4284। सही है ना? एक काम करो, और 4 से डिवाइड करो, 2856/4 2856/4 कितना था? 714:4284/4 1071। और कुछ डिवाइड होता है क्या? 3 से डिवाइड होता है अभी भी। हाँ करो, 3 से डिवाइड किया तो क्या आता है? 238:357। और डिवाइड होता है क्या कुछ? नहीं। सो दिस इज इटसेल्फ इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, यस और नो? या होता है 19 से डिवाइड होता है क्या, चेक करो, नहीं होता है ना? नहीं। ठीक है, तो आंसर इज 237:357। होता है ना, 119 से डिवाइड होता है या 7 से डिवाइड होता है, शायद 7 से डिवाइड होता है। एक काम करो, दोनों को 119 से डिवाइड करो तो दिस इज 2:3। समझा क्या? किसे डिवाइड किया? 119 से। समझा नहीं आपको? 238/119 किया क्या आपने? 238/119 2 था कि नहीं? एंड 357/119 वॉज 3। ठीक है, और दो स्टेप करो, फाइनली आएगा 2:3। आ रहा है कि नहीं?
अब 238 एंड 350, चलो काम करते और पेशेंसफुली सॉल्व करते, 238 इज टू 357, यहां तक आया था ना? हाँ, चलो दोनों को 7 से डिवाइड करो, करो फटाफट 7 से डिवाइड, 238 डिवाइड बाय 7 होता है क्या फ्रैक्शन में जा रहा है? 34 इज टू 51, आ रहे हैं 34 इज टू 51। अब 17 से डिवाइड करो, 2 इज टू 3, सो फाइनल आंसर इज 2 इज टू 3। ये उसका सिंपलेस्ट फॉर्म था, समझा क्या? अच्छा ये अभी समझो, मैं जो हाईलाइट कर रहा हूं अभी आप देखो, ये 2 इज टू 3 है कि नहीं ये चेक करना बहुत सिंपल काम है। एक काम करो, पहला टर्म ले लो 57 120, ले लो 57 120, लिया क्या आपने? डिवाइड बाय 2, डिवाइड बाय 2 किया क्या हमने? इन टू 3 करो तो अगला टर्म आएगा 85 680। इसका मतलब दिस रेशियो इज 2 इज टू 3, दिस रेशियो इज, मतलब क्या कर रहा है? अगर पहला 2x है तो अगला 3x है ना, तो मैं क्या कर रहा हूं 57 120 डिवाइड बाय 2 कर रहा हूं, मतलब x आया, इन टू 3 किया तो 3x आना चाहिए ना फिर, यस और नो? कोई रेशियो 7 इज टू 11 है क्या, ये चेक करना है। तो बहुत सिंपल है, पहले टर्म को 7 से डिवाइड करो एंड बाद में 11 से मल्टीप्लाई करो, तो सेकंड टर्म अगर आया तो दैट रेशियो इज 7 इज टू 11। कोई रेशियो 11 इज टू 15 है क्या, ये चेक करना, बहुत सिंपल काम है। पहले टर्म को 11 से डिवाइड करो एंड 15 से मल्टीप्लाई करो, तो अगर अगला टर्म आया तो दैट रेशियो इज 11 इज टू 15, यस और नो? चलो नेक्स्ट बताओ, बोलो। एक काम करो, चलो पहले 4 से डिवाइड करो, 77 72 007 03, सही है ना? इज टू 3,15,888, 315,888 डिवाइड बाय 4 कितना रहे? 78,972। और कुछ डिवाइड होता है क्या बताओ? और 3 से डिवाइड होता है? नहीं होता है। 7 से नहीं होता है ना, पक्का? 17 से दोनों को नहीं होता है ना, नहीं होता है मतलब फ्रैक्शन में जा रहा है, बराबर है ना? सो दिस इटसेल्फ इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, चेक कर लिया फिर आपने? चलो नेक्स्ट, 5.75 इज टू 6.85। तो एक काम करते हैं, पहले तो मैं इसको 575 इज टू 685 ऐसे लिख देता हूं, 575 इज टू 685। अब दोनों को 5 से डिवाइड करो, 115 इज टू 137। कैन इट बी फर्दर सिंप्लीफाइड? नो। सो दिस इटसेल्फ इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, 115 इज टू 137 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशियो। जनरली रेशियो इज रिटर्न इन द सिंपलेस्ट फॉर्म, जनरली रेशियो इज रिटर्न इन द, बोलो, सिंपलेस्ट फॉर्म। कुछ जाता है क्या दिमाग में? ओके और कुछ क्वेश्चन देता हूं, आप कुछ सॉल्व करेंगे, अभी करेंगे ना? रेशियो में दूंगा एंड यू हैव टू टेल मी दैट रेशियो इन अ सिंपलेस्ट फॉर्म। 77,710 इज टू 17,87,330। नेक्स्ट 28,735 इज टू 5,03,19,090। You have to tell me the ratio in the simplest form. ₹210 is to 5,90,000 210 is to 5,90,100. 2.5625 is to 5.1225. 3.75 is to 5.15। 5 क्वेश्चन है, यू हैव टू टेल मी द रेशियो इन अ सिंपलेस्ट फॉर्म, करोगे क्या सॉल्व?
जैसे जैसे अब ये बैच आगे जाएगा मैं आपको एक कैलकुलेटर के बहुत सारे शॉर्टकट्स बताऊंगा, बहुत सारे ट्रिक्स है, कुछ फंक्शंस आपको पता भी नहीं रहेगा हाउ टू यूज देम। फॉर एग्जांपल कैलसी पे एम प्लस लिखा है, एम माइनस लिखा है, मेमोरी रिकॉल है, जीटी है, कैसे यूज होता है, धीरे धीरे सीखेंगे हम लोग। पहले दिन में कुछ कंक्लूजन बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो हो गए क्या? नहीं कर रहे हो? हाँ चलो सॉल्व करते हैं हम लोग। चलो जितना भी आपने कंप्लीट किया छोड़ दो, अभी इधर ध्यान दो। पहला सब लोग प्लीज मेरे साथ सॉल्व करना अभी। पहला 77,710 इज टू 1787,330। पहले किससे डिवाइड करेंगे? पहले तो वो 10 से डिवाइड कर, मतलब एक एक जीरो चला जाएगा। तो टेल मीज 777,1 इज टू 178,733। और किससे डिवाइड होता है? किससे? 19 से। तो करो 19 से डिवाइड, क्या आता है? 409 इज टू 9407। और डिवाइड होता है क्या कुछ? पक्का? तो ये आंसर है 409 इज टू 9407। यही सिंपलेस्ट फॉर्म है। और डिवाइड होता है? हाँ ठीक है ना, बट इससे सिंप्लीफाई हुआ क्या कुछ? और क्या होता है? 1:23। पक्का? क्या किया आपने? 9407 डिवाइड बाय 409 किया क्या? तो क्या आता है आंसर? 1:23। तो द आंसर इज 1:23। समझ आया क्या?
आपको सिंपलेस्ट फॉर्म तक लेके जाना है। अगर कोई बोलता नहीं सर मैंने 409:9407 तक ही लाया था, तो आपने एक सिंपलर फॉर्म तो ऑप्टेन किया था, बट वॉज इट सिंपलेस्ट? सिंपलेस्ट फॉर्म इज 1:23। एक काम करते क्रॉस चेक करते, कैलसी पे ले लो 77,710 लिया क्या आपने? 77,710 लिया क्या आपने? डिवाइडेड बाय 1:23 किया तो अगला टर्म आता है क्या? तो आंसर इज 1:23। समझा क्या? मत नो डाउट मेरे भाई, 409 मे नॉट बी परफेक्टली डिविजिबल बाय एनी अदर नंबर, बट एटलीस्ट 9407 इज डिविजिबल बाय 409 ना? 9407 इज डिविजिबल बाय 409। आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? चलो नेक्स्ट बताओ। ऐसे डायरेक्ट कुछ होता है क्या? देखो पहले होता है क्या डायरेक्ट? ऐसे नहीं होता है ना? हाँ बोलो, पहले 5 से डिवाइड कर लो, फिर 5747:1 crore कितना है? 1 crore 66। अच्छा 100 है क्या? 1 00 63,818 सही है ना? अभी किसे डिवाइड होता है? नहीं होता है डिवाइड। 17 से 19 से चेक करो, 7 से भी नहीं होता है। सो दिस इटसेल्फ इज द सिंपलेस्ट फॉर्म देन, यस और नो? पक्का 7 से डिवाइड नहीं होता ना? नहीं होता है। सो दिस इटसेल्फ इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, 5747। अच्छा डायरेक्ट डिवाइड होता है क्या चेक करो? नहीं होता है ना? 1 00 63 81 8 डिवाइड बाय 5747। 7 से डिवाइड होता है क्या दोनों? 7 पॉइंट कुछ आ रहा है क्या? पॉइंट छोड़ो फिर, सिंपलेस्ट फॉर्म कैसे फाइंड किया, इसके आगे कैसे सॉल्व किया? बोलो आप मुझे किससे डिवाइड किया वो बताओ ना, कुछ तो रहेगा ना? डिवाइडेड बाय सेवन करो 12,258। अगला टर्म आ रहा है क्या? हाँ क्या बोलना है बेटा तुम्हारा, क्या रेशो है फाइनल बताओ तुम्हारा? 7:12,258। ओके चेक करते आंसर सही है क्या, ले लो कैलसी पे ले लो 28,735 लिया क्या आपने? डिवाइडेड बाय 7 किया क्या? 12,258। अगला टर्म आ रहा है क्या? 5,03,19,090 आ रहा है क्या? हाँ, इसका मतलब ये जो भी है ये फर्दर सिंप्लीफाई हो सकता है, येस और नो? बोलो किससे डिवाइड होता है बताओ मुझे, किसी कोई ना कोई टर्म से तो डिवाइड होता रहेगा पक्का, ना वो फाइंड करना पड़ेगा आपको। अच्छा तुम्हारे पास यहां देखो, एग्जाम में द थिंग्स आर गोइंग टू बी लिटिल बिट इजियर, क्योंकि सिंपल चीज है, आप आंसर यहां पे फाइंड कर रहे हो, एग्जाम में आपको पास आंसर भी है, वो सही है क्या नहीं चेक करना है। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? जैसे अभी यह लड़की ने बताया, और जो भी आंसर है हमारे लिए क्रॉस चेक करना आसान था ना, कैसे? उसने जो रोशे बताया उसमें से फर्स्ट टर्म बराबर है कि नहीं? 5,83,5,87,35 डिवाइड बाय फर्स्ट टर्म इंटू सेकंड टर्म हमारा मैच हो गया, तो उसका आंसर करेक्ट था। नहीं समझा आपको क्या बोल रहा हूं? हाँ बोलो किससे डिवाइड होता है बताओ मुझे, 820 तो करो दोनों को 821 से डिवाइड, क्या आता है फिर? 7:12,258 तो 7:12,258 यस और नो? दिस इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशियो। हाँ चलो नेक्स्ट बताओ, 1:28 तो ये डायरेक्ट डिवाइड हो रहा है, 1:28,10 क्या किया आपने? 5,90,100 डिवाइड बाय 210 क्या रहेगा? तो इज इट 1:28,10? चलो नेक्स्ट बताओ, 2.5625 है 5.1225
105 is 2. अच्छा एक काम करते, चलो मैं दोनों साइड को ऐसे मल्टीप्लाई करता हूँ 10,000 से, तो इज इट 25,625 इज टू 51,225. अब किसे डिवाइड करूँ, 5 से, या 25 से होता है, 25 से डिवाइड करो, दोनों साइड को 25 से डिवाइड करो, 25,625 डिवाइड बाय 25 कितना आता है, 1025 आता है, इज टू 51,225 डिवाइड बाय 25 2049. कैन इट बी फर्दर सिंप्लीफाइड, कुछ 7 से, 13 से, 19 से, 23 से चेक करो डिवाइड करके, नहीं होता है ना, तो 1025 इज टू 2049 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द रेशियो. नेक्स्ट बोलो, इज इट 375 इज टू 515, इज इट 375 इज टू 515, बोलो 25 से डिवाइड करो दोनों साइड को, 75 इज टू 105. अच्छा 5 से डिवाइड किया आपने पहले, और डिवाइड हो सकता है क्या कुछ, नहीं, तो दिस इटसेल्फ इज द सिंपलेस्ट फॉर्म, 75:103. तो कैन रेशियो बी रिटन इन अ सिंपलेस्ट फॉर्म, यस. तो ए इज टू बी कैन आल्सो बी रिटन एज, बोलो ए के इज टू बी के, ओके, ये नंबर कुछ भी हो सकता है अदर देन 0, के कैन बी एनी नंबर अदर देन 0, जनरली रेशियो इज रिटन इन द सिंपलेस्ट फॉर्म. समझाया अभी तक पढ़ाया हुआ सब, समझाया नहीं, इन द रेशियो ए इज टू बी, इन द रेशियो ए इज टू बी, ए इज द फर्स्ट टर्म विच कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज एंटीसीडेंट एंड बी इज द सेकंड टर्म विच इज कॉल्ड एज कॉन्सिक्वेंट. फर्स्ट टर्म ऑफ द रेशियो इज नोन एज एंटीसीडेंट एंड सेकंड टर्म ऑफ द रेशियो इज नोन एज कॉन्सिक्वेंट. फर्स्ट टर्म इज एंटीसीडेंट, सेकंड टर्म इज कॉन्सिक्वेंट. और एक बहुत सिंपल थियरी पार्ट है इसमें से, पहले मुझे लिखने दो, बाद में आप कॉपी करो. इन द रेशियो, या तो इन द रेशियो ए इज टू बी, इन द रेशियो ए इज टू बी, इफ इफ ए इज ग्रेटर देन बी, ए इज ग्रेटर देन बी, दैट इज, इसका मतलब हुआ एंटीसीडेंट, बराबर है ना, एंटीसीडेंट इज ग्रेटर देन कॉन्सिक्वेंट, antecedent is greater than consequent. In the ratio A is to B, if antecedent is greater than consequent, then ratio is known as, then that ratio is known as ratio of greater inequality. उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ratio of greater inequality. समझा क्या आपको ये? तो when a ratio is said to be ratio of greater inequality, बोलो, when antecedent is greater than consequent. तो अगर मैं बोलू 5:7 इज अ रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी, इज ट्रू और फॉल्स? फॉल्स. 5:7 में वेदर 5 इज ग्रेटर देन 7? नो. बट 7:5 इज अ रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. 8:3 इज अ रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. 11:5 इज अ रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. 19:17 इज अ रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. 23:15 इज अ रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. इफ एंटीसीडेंट इज ग्रेटर देन कॉन्सिक्वेंट, इट इज नोन एज अ रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. इफ ए इज लेस देन बी, दैट इज, इसको क्या बोलेंगे फिर, बोलो, एंटीसीडेंट इज लेस देन कॉन्सिक्वेंट. Antecedent is less than consequent. Then this ratio is known as, बोलो, ratio of lesser inequality. क्या बोलेंगे हम लोग उसको? Ratio of lesser inequality. And if A is equal to B, that is, बोलो, antecedent is equal to consequent. Antecedent is equal to consequent. Then it is known as ratio of equality. इसको क्या बोला जाता है? Ratio of equality. समझ में आ रहा है क्या? अच्छा कुछ examples बता सकते हो क्या ratio of greater inequality के? हाँ बोलो, कुछ examples. बोलो examples. 7:3. हाँ ठीक है, 7:3. 8:5 चल सकता है ना? 9:4. ऐसे तो हजारों करोड़ एग्जांपल लिख सकते हैं ना हम लोग, यहां पे सिर्फ आपको फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म से बड़ा लिखना है. चलो एग्जांपल्स. हाँ बोलो, रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटीज. हाँ बोलो, 3:7. हाँ बोलो, 5:11. 11:19. 19:35. वेदर दीज आर रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटीज. एंड रेशियो ऑफ इक्वालिटी के एग्जाम्पल्स बताओ. 8:8. 5:5.
5 16 is to 16 can I say simplest form of ratio of equality is always 1 is to 1 फिर वो 5 is to 5 रहने दो 6 is to 6 रहने दो 100 is to 100 रहने दो उसका simplest form तो हमेशा 1 is to 1 रहेगा ना yes or no simplest form of ratio of equality is always 1 is to 1 ये copy करोगे आप क्या क्या गिर रहा है calculator compass box ये पूरा संसार लेके आए इधर In the ratio A is to B, if A is greater than B, that means antecedent is greater than consequent. ये ऐसे कॉपी करना है कि आपको पढ़ने आए समझने आए बस में प्रेजेंटेशन शुड बी प्रॉपर बट इट शुड नॉट लीड टू डेकोरेशन करेक्ट है प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है जिंदगी में बट डेकोरेशन नहीं If antecedent is greater than consequent, it is a ratio of greater inequality. If antecedent is less than consequent, it is a ratio of lesser inequality. And if antecedent is equal to consequent, it is said to be a ratio of equality. Simplest form of ratio of equality is always, क्या लिखा है इनमें 1 is to 1. Is it over? If antecedent is greater than consequent, it is said to be a ratio of greater inequality. कुछ examples भी लिखे हमने जरूरी नहीं कि यही कॉपी करो आप जो भी है रेशो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी आप खुद लिख सकते हो ना रेशो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी इफ एंटीसीडेंट इज लेस देन कॉन्सिक्वेंट दैट इज ए इज लेस देन बी इन द रेशो ऑफ ए इज टू बी ए इज लेस देन बी मतलब एंटीसीडेंट इज लेस देन कॉन्सिक्वेंट इट इज सेड टू बी अ रेशो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी एंड इफ एंटीसीडेंट इज इक्वल टू कॉन्सिक्वेंट इट इज सेड टू बी अ रेशो ऑफ इक्वालिटी इफ एंटीसीडेंट इज इक्वल टू कॉन्सिक्वेंट इट इज सेड टू बी अ रेशो ऑफ इक्वालिटी Simplest form of ratio of equality is always 1 is to 1. वो लिखा आपने टेबल के नीचे Simplest form of ratio of equality is always 1 is to 1. Simplest form of ratio of equality is always 1 is to 1. ठीक है Next sentence. Ratio of 3 or more terms. Ratio of 3 or more terms is known as continued ratio. Ratio of 3 or more terms is known as क्या बोलते उसको continued ratio. Ratio of 3 or more terms is known as continued ratio. ठीक है example. A is to B is to C is to D is to E. ये पांच टर्म का रेशो है तो इट्स कॉल्ड एज अ कंटिन्यूड रेशो रेशो ऑफ थ्री और मोर टर्म्स इज नोन एज कंटिन्यूड रेशो समझ आपको ये? तो व्हाट इज रेशो व्हाट इज रेशो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी व्हाट इज रेशो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी व्हाट इज रेशो ऑफ इक्वालिटी यहां तक क्लियर है रेशो इज रिटन इन द सिंपलेस्ट फॉर्म
एंड हाउ टू कैलकुलेट द सिंपलेस्ट फॉर्म, ये भी आपको पता है. ऑल द टर्म्स ऑफ द रेशियो कैन बी मल्टीप्लाइड और डिवाइडेड बाय सेम नॉन जीरो नंबर विदाउट चेंजिंग द मीनिंग ऑफ दैट रेशियो. Without changing the meaning of that ratio, all the terms of the ratio can be multiplied or divided by same non-zero number. समझा है सबको ये? Yes or no? और एक simple ratio में concept देखेंगे जिसका नाम है inverse ratio. Okay, कौन सा ratio? Inverse ratio. पता होगा आपको ये? Inverse ratio मतलब क्या? Inverse मतलब just like reciprocal. तो 3:5 का inverse ratio क्या होता है? 5:3. तो रेशियो ऑफ राम्स एज टू श्याम्स एज का इनवर्स रेशियो क्या होगा? रेशियो ऑफ श्याम्स एज टू राम्स एज, करेक्ट और नॉट? एज इनकम टू बीज इनकम का इनवर्स रेशियो क्या रहेगा? बीज इनकम एज टू एज इनकम, करेक्ट और नॉट? इनवर्स मतलब क्या? रेशियो का जो दो टर्म्स है उसको हमने ऑर्डर उसका रिवर्स कर दिया. क्या कर दिया? ऑर्डर ऑर्डर रिवर्स कर दिया. तो कहना है इफ वी चेंज दी पोजिशन ऑफ एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट वी गेट इनवर्स रेशियो. वी गेट, बोलो, इनवर्स रेशियो. तो राइट डाउन, इफ वी इंटरचेंज पोजिशन ऑफ इन अ रेशियो, इफ वी इंटरचेंज पोजिशन ऑफ एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट इन अ रेशियो, इफ वी इंटरचेंज पोजिशन ऑफ एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट वी गेट, बोलो, वी गेट इनवर्स रेशियो. Correct or not? In a ratio, if we interchange the position of antecedent and consequent, we get inverse ratio. Next line. Inverse ratio of P is to Q is, bolo, Q is to P. Inverse ratio of P is to Q is equal to Q is to P. करेक्ट. और मतलब इसका मतलब पी इज टू क्यू इज इक्वल टू क्यू इज टू पी नहीं होता है बच्चों. अच्छा, ये दोनों सेम होता है क्या? नहीं. मैं 3:5 को ऐसे ही मेरा मूड आया तो 5:3 लिख सकता हूं क्या? नहीं. 7:10 को मैं ऐसे ही मूड आया तो 10:7 लिख सकता हूं क्या? नहीं. मतलब ऑर्डर ऑफ टर्म्स, ऑर्डर सिक्वेंस ऑफ टर्म्स इन अ रेशियो इज इंपॉर्टेंट और नॉट? रेशियो ऑफ माई एज टू हर एज इज 7:3, तो मैं ऐसे ही 3:7 बोल सकता हूं क्या? नहीं. 3:7 तो इनवर्स रेशियो हो गया ना. फिर रेशियो ऑफ हर एज टू माई एज हो गया. यस और नो? तो ऑर्डर सिक्वेंस ऑफ टर्म्स इन अ रेशियो इज इंपॉर्टेंट, करेक्ट और नॉट? सिक्वेंस ऑफ टर्म्स इन अ रेशियो इज इंपॉर्टेंट. बट अगर मैंने वो एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट का पोजिशन चेंज कर दिया तो आई गेट द इनवर्स रेशियो. आई गेट, बोलो, इनवर्स रेशियो. राइट डाउन, इनवर्स रेशियो ऑफ 5:7 इज, क्या आंसर रहेगा? 5:7. कैसे? इनवर्स ऑफ इनवर्स हुआ ना ये, मतलब एज गुड एज वापस उसी पोजिशन पे आ गए हो. इनवर्स रेशियो ऑफ 5:7. समझा क्या बच्चों? तो पहले 5:7 का इनवर्स हुआ, जो आंसर आया वापस उसका इनवर्स हुआ, तो वापस 5:7 ही आएगा ना. तो इनवर्स रेशियो ऑफ, बोलो, 5:7 इज 5:7. अब मैं कुछ सेंटेंस बता रहा हूं, आप मुझे सही है क्या पहले आप बताओ मुझे. देखो, मैं बहुत बेसिक पॉइंट आपके लिए, क्योंकि हमारा पेपर का पैटर्न मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है. कौन सा मैंने सेंटेंस लिख के दिया हुआ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनेगा उसका कोई भरोसा नहीं है. समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? यस और नो?
यू हैव टू लिसन एवरीथिंग वेरी केयरफुली एंड यू हैव टू राइट इट ऑल्सो. समझ रहे? तो व्हाट इज इनवर्स रेशियो ऑफ इनवर्स रेशियो ऑफ ए इज टू बी? ए इज टू बी. इनवर्स ऑफ ए इज टू बी का आंसर क्या रहेगा? ए इज टू बी ही रहेगा. आप समझ रहे हो क्या? ओके अब मैं एक सेंटेंस बता रहा हूं, आप सही है क्या पहले बताओ मुझे. इनवर्स रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी इज रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी. इनवर्स रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी इज रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी. अच्छा बताओ 7:5 ये क्या रेशियो है? रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. इसका इनवर्स क्या होगा? 5:7 विच इज अ रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी. सही है या नहीं? राइट डाउन इनवर्स रेशियो ऑफ, बराबर है ना बच्चों? इनवर्स रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. इनवर्स रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी इज बोलो रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी. इनवर्स रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी इज रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी. एंड ऐसे ही और एक स्टेटमेंट बता सकते हो क्या आप मुझे? इनवर्स रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी इज रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. राइट डाउन इनवर्स रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी इज बोलो रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. यस और नो? और बताओ कैन आई से इनवर्स रेशियो ऑफ इक्वालिटी इज रेशियो ऑफ इक्वालिटी ओनली? 8:8 का इनवर्स रेशियो क्या होगा? 8:8 ही होगा. करेक्ट और नॉट? राइट ऑन. वो भी सेंटेंस लिख देते हम. इनवर्स रेशियो ऑफ इक्वालिटी इज बोलो रेशियो ऑफ इक्वालिटी ओनली. इज रेशियो ऑफ इक्वालिटी ओनली. यस और नो? इनवर्स रेशियो ऑफ इक्वालिटी इज रेशियो ऑफ इक्वालिटी ओनली. डू यू एग्री माय फ्रेंड्स? करेक्ट और नॉट? ऑर्डर ऑफ टर्म्स इन अ रेशियो इज इंपॉर्टेंट और नॉट इंपॉर्टेंट? इज इंपॉर्टेंट. बट ऑर्डर इज नॉट इंपॉर्टेंट ओनली इफ इट इज अ रेशियो ऑफ इक्वालिटी. जैसे 8:8 में पहला टर्म कौन सा? 8 है, 8x है, तो दूसरा भी 8x ही है ना. तो a इज टू b कैन बी रिटन एज b इज टू a ओनली इफ a इज टू b इज अ रेशियो ऑफ इक्वालिटी. करेक्ट और नॉट? a इज टू b कैन ऑल्सो बी रिटन एज बोलो b इज टू a ओनली इफ इट इज अ रेशियो ऑफ इक्वालिटी. बट 3:7 को मैं 7:3 लिख सकता हूं क्या? नहीं. 3:4 को मैं 4:3 लिख सकता हूं क्या? नहीं. 4:7 को 7:4 लिख सकता हूं क्या? नहीं. बट 4:4 को तो मैं रिवर्स भी कर सकता हूं ना. रिवर्स कर भी दिया तो उसका मीनिंग बोलो सेम ही होगा. करेक्ट और नॉट? तो कैन आई से ए इज टू बी इज इक्वल टू बी इज टू ए? ए इज टू बी इज इक्वल टू बी इज टू ए ओनली इफ ए इज टू बी इज अ बोलो रेशियो ऑफ इक्वालिटी. ओनली इफ ए इज टू बी इज अ रेशियो ऑफ इक्वालिटी. A is to B is equal to B is to A only if A is to B is a ratio of equality. समझा क्या बच्चों? Only if A is to B is a ratio of equality. समझा क्या? तो रेशियो का एटलीस्ट बेसिक टर्म्स क्लियर है? कुछ छोटे मोटे 2-3 क्वेश्चन देता हूं, हम सॉल्व करेंगे. क्वेश्चन भी लिखेंगे, आंसर भी हम लिखेंगे ना. राइट डाउन. डिवाइड रुपीज 12,650 इन द रेशियो ऑफ 2:3:15 होगा. डिवाइड 12,650 इन द रेशियो ऑफ 2:3:15. तो कैसे करते हम लोग जनरली बताओ? 2, 3 और 15 का टोटल करते हैं. कितना है टोटल? 20. तो 12,650 डिवाइड बाय 20 करते हैं.
डिवाइड बाय 20 कितना था ये बोलो 632.5 एंड 632.5 इंटू 2 632.5 इंटू 3 एंड इंटू 15 करके तीन रेशियो फाइंड करते, तीन नंबर्स फाइंड करते, समझता है क्या सबको ये? तो इसका मतलब एक्चुअली क्या है, अगर लेट दी थ्री टर्म्स आर, लेट थ्री टर्म्स बी 2x 3x एंड 15x, तो ये तीनों का टोटल कितना है, तीनों का टोटल कितना है 2x प्लस 3x प्लस 15x एंड ये तीनों का टोटल 12,650 है, यस और नो? इसका मतलब 20x इज इक्वल टू 12,650 है, इसका मतलब x इज इक्वल टू 632.50 है, यस और नो? बट हम ऐसे हर बार वो x वगैरह लिखते नहीं है, डायरेक्टली क्या करते हैं हम लोग 2 प्लस 3 प्लस 15 करते हैं, ये तीनों का टोटल कितना 20, 12,650 डिवाइडेड बाय 20 करते हैं डायरेक्टली, मतलब एज गुड एज वी आर गेटिंग द वैल्यू ऑफ x ना, एज गुड एज वी आर गेटिंग द वैल्यू ऑफ x और नॉट, एंड बाद में 632.50 से तीनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर दो आप, यस और नो? देयरफॉर दोस थ्री टर्म्स आर, बोलो कौन से थ्री टर्म्स है, 632.50 इंटू 2 कितना आता है 1265, नेक्स्ट 1897.50, 9487.50, 9487.50, यस और नो? एंड देखो ये रेशियो 2:3:15 है क्या, क्रॉस चेक करना, ये बहुत सिंपल काम है, कैसे करेंगे क्रॉस चेक बोलो, पहला टर्म लो 1265 लिया क्या आपने, 1265 लिया क्या आपने, डिवाइडेड बाय 2 इंटू 3 करो तो अगला टर्म आना चाहिए, अगला टर्म आया क्या, अगला टर्म आया क्या, अभी आपके कैलसी पे 1897.50 है क्या, फिर उसको डिवाइडेड बाय 3 इंटू 5 करो, डिवाइडेड बाय 3 इंटू 5 कर रहे हो क्या आप, तो अगला टर्म आना चाहिए, सॉरी डिवाइड बाय 3 इंटू 15 करो, डिवाइड बाय 3 इंटू 15 1897.50 डिवाइड बाय 3 इंटू 15 करो तो अगला टर्म आता है क्या, 9487.50 आता है क्या, मतलब दिस रेशियो इज 2:3:15, हाउ मेनी ऑफ यू अंडरस्टूड दिस, नहीं समझा, हाउ मेनी ऑफ यू अंडरस्टूड दिस, ठीक है, डिवाइड 12,650 इन द रेशियो ऑफ 2:3:15, ये लड़की नहीं समझा, तुम्हारे बाजू में अब तुम्हें जो समझना है समझो, हाँ या ना, है कि नहीं, कैसे जनरली ऐसा होता है, समझा क्या, यस नो, दिस इज यस, दिस इज नो, अब बताओ समझा क्या, यस सर, गुड, थ्री टर्म्स आर, पहला टर्म है 1265, दूसरा 1897.50 एंड तीसरा है 9487.50, दीज आर थ्री टर्म्स, कुछ गया दिमाग में, नेक्स्ट राइट डाउन, डिवाइड रुपीज 9000 अमंग ए बी सी इन सच अ वे, इन such a way that A is to B is equal to 2:3, comma B is to C is equal to 6:7, question samjha aapko, B is to C should be 6:7 and aapko kitna amount ko divide karna hai, 9000 ko, 9000 को डिवाइड करना है, पर अभी आपको ए इज टू बी इज टू सी दिया है क्या, नहीं दिया, ए इज टू बी दिया है और बी इज टू सी दिया है, तो थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा आपको, यहां पे ध्यान दोगे क्या, प्लीज प्लीज प्लीज, ए इज टू बी एंड बी इज टू सी दिया है, बट अगर मुझे ए इज टू बी इज टू सी मिल गया तो ही डिवाइड हो पाएगा ना फिर, लाइक इट वॉज देयर इन द प्रीवियस क्वेश्चन, तो आप बताओ इसको कैसे करने का, आप मुझे बताओ ए इज टू बी क्या दिया था आपको, 2:3 एंड बी टू सी क्या दिया था, 6:7, अच्छा मुझे बताओ इसमें कोई ऐसा टर्म है क्या जो दोनों में है, बी, अच्छा बी जो पहला रेशो में बी इज रिप्रेजेंटेड बाय विच टर्म बोलो, 3,
another b is represented by 6. अगर ये सेम हो गया तो ही कंपैरिजन पॉसिबल है. अच्छा मुझे बताओ, ए एंड बी के इनकम का रेशियो पता है, बी एंड सी के इनकम का रेशियो पता है, तो ए एंड सी का इनकम का रेशियो भी इनडायरेक्टली पता है ही ना. मैंने समझो आपको बताया कि मेरा और सुशील का इनकम का रेशियो 1:2 है. ध्यान दे रहे हो क्या? सुशील और प्रशांत का इनकम का रेशियो 3:4 है. तो मेरा इनकम अगर आपको मैंने बताया तो प्रशांत का इनकम आप पता कर सकते हो ना. कैसे? मेरे बेसिस पे सुशील का इनकम आएगा एंड सुशील के बेसिस पे प्रशांत का इनकम आएगा. यस और नो? मतलब ए इज टू बी का लिंक पता है आपको, बी इज टू सी का लिंक पता है, ए एंड सी का लिंक लग सकता है ना फिर. यस और नो? तो आप बताओ, जब ए 2x है तब बी कितना है? 3x. बट जब बी 3x होता है तब सी कितना होता है, ये देखना पड़ेगा ना आपको. यस और नो? उसके लिए क्या करेंगे, ये दोनों टर्म अगर सेम हो गए तो मेरा काम बहुत आसान हो सकता है. तो मैं पहला जो रेशियो है 2:3 उसमें बी क्या है 3 एंड दूसरे में बी क्या है 6. अगर ये सेम हो गया तो मेरा काम हो सकता है. तो मैं पहले टर्म को, वो जो 3 है उसको 6 कर सकता हूं क्या? तो उसको 6 किया तो ये 2 एज इट इज रखेंगे क्या हम लोग? 2:3 को 2:6 लिखू क्या? नहीं. फिर तो तुमने क्वेश्चन ही चेंज कर दिया. तो क्या करो फिर इसको मैं? 4:6. दिस 4:6. तो आप बताओ पहला रेशियो क्या है? 4:6 एंड बी टू सी क्या है? 6:7. यहां तक कितने लोगों को समझा है? 2:3 को 4:6 लिखने में कोई ऑब्जेक्शन नहीं है ना. तो आप बताओ ए इज टू बी इज टू सी. अब मुझे बताओ जब ए 4x होता है तो बी कितना होता है? 6x होता है या नहीं? होता है या नहीं? एंड आप मुझे बताओ बी जब 6x होता है तब सी कितना होता है? 7x. तो दिस इज एज गुड एज 4:6:7 ना. यस और नो? तो बोलो ए इज टू बी इज टू सी कितना आ रहा है? बोलो 4:6:7. तो तीनों का टोटल कितना है बोलो? देयर फोर 17x इज इक्वल टू कितना है? 9000. तो x इज इक्वल टू 9000 डिवाइडेड बाय 17 कितना है बोलो? 529.41176 ऐसे कुछ है क्या? अप्रोक्सीमेटली ले लेते बराबर है ना. x का वैल्यू है. डू यू एग्री? चलो फिर आप बताओ. देयरफोर ए बी सी का शेयर इज ए इज टू बी इज टू सी इज इक्वल टू. तो ये 529.41176 इंटू क्या करना पड़ेगा बोलो? इंटू 4. तो इंटू 4 किया तो कितना आता है अप्रोक्सीमेटली बोलो? 520 इंटू 4 करना पड़ेगा ना. तो 529. कितना है वो बोलो? 411.76 इंटू कितना? 4. कितना रहे हो? 2117.647 ऐसे कुछ. तो अप्रोक्सीमेटली 6.5 कर देता हूं. यस और नो? फिर बोलो. डिवाइडेड बाय ये जो भी है डिवाइड बाय 4:6 करना पड़ेगा बराबर है ना. हाँ तो बोलो कितना आता है? 3176.47 अप्रोक्सीमेटली. यस और नो? डिवाइड बाय 6:7. हाँ बोलो कितना आता है? 3705.88 अप्रोक्सीमेटली. एंड ये तीनों नंबर का टोटल 9000 है क्या? चेक करो आप. ये जो तीन नंबर लिखे हमने ये तीनों का टोटल 9000 है क्या? चेक करो. थोड़ा बहुत राउंडिंग का डिफरेंस हो सकता है. समझा ना? चल सकता है. कितना? 5. हाँ तो 530 लिया तो बट राउंडिंग का डिफरेंस आएगा ना उसमें. अच्छा समझो 530 लिया आपने एंड उसके बाद में जो मल्टीप्लाई करके जो तीन नंबर आ रहे उसमें से पहला नंबर लो डिवाइड बाय 4:6 किया तो एग्जैक्टली अगला नंबर नहीं आएगा. समझ रहे हो ना? यानी तीनों का टोटल 9000 नहीं होगा, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, एक आध दो रुपये इधर उधर हो सकता है. दिस इज द अप्रोक्सीमेट आंसर. वैसे क्या होगा 2117.65 तुम्हारा हो सकता है कि 2112 होगा या 2119 होगा, समथिंग लाइक दिस.
तुम्हें समझ है कि राउंडिंग और डिफरेंस क्या होता है? थोड़ा बहुत अभी कभी 0.55 की जगह 0.54 लेने से थोड़ा वो डिफरेंस आ सकता है ना, फिर डेसिमल पॉइंट के बाद में हमने चार डिजिट की जगह दो डिजिट लिए तो मल्टीप्लीकेशन में थोड़ा वो डिफरेंस आ सकता है ना। तो दिस इज वॉट इज द क्लोजेस्ट आंसर जो हमने लिखा है, इसका टोटल विल बी वेरी क्लोज टू 9000, ये एग्जैक्ट 9000 होगा, येस और नो? तो ये आंसर है 2117.65, 3176.47 एंड 3705.88। तो वेदर वी आर डिवाइडेड ए बी सी इन दिस रेशो, येस और नो? अब मुझे बताओ ए इज टू बी का रेशो 2:3 होगा क्या? ऑब्वियसली रहेगा ना 2:3। मुझे क्रॉस चेक करना है, मुझे थोड़ा डाउट है कि पहला और दूसरे का रेशो 2:3 है कि नहीं, कैसे चेक करूं मैं? पहला टर्म डिवाइड बाय 2 × 3 करके देखो अगला टर्म आता है क्या। पहला टर्म 2117.65 डिवाइड बाय 2 × 3 करके देखो आप, थोड़ा बहुत राउंडिंग का डिफरेंस होगा बट अगला टर्म के आसपास रहेगा। अच्छा मुझे बताओ B:C का रेशियो क्वेश्चन में क्या दिया था? B:C का रेशियो क्वेश्चन में क्या दिया था? 6:7। तो क्वेश्चन का बी ले लो तुम, 3176.47 लिया क्या? 3176.47 लिया क्या आपने? डिवाइडेड बाय 6 × 7 करो आप, डिवाइड बाय 6 × 7 करो, अगला टर्म आता है क्या बताओ मुझे? आता है या नहीं? इसका मतलब ये आंसर करेक्ट है हमारा। वी आर डिवाइडेड ए बी एंड सी इन दिस रेशियो और नॉट? कुछ गया के दिमाग में? चलो लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे लिखो। इफ ए इज टू बी इज इक्वल टू 2:5, B:C इज इक्वल टू 150:117, फाइंड A:B:C। हो जाएगा सॉल्व? फाइंड A:B:C। कल हम इसका और बहुत प्रैक्टिस करेंगे। अब यहां तक समझा है क्या? अब मुझे बताओ बच्चों, इसमें ए बी का कंपैरिजन है, बी सी का कंपैरिजन है, तो दो ऐसा कौन सा टर्म है जो दोनों में है? बी। अगर वो सेम हो गया तो मेरा काम बहुत आसान हो सकता है। तो बोलो A:B को 2:5 लिखा है मैंने, B:C जो है इट इज 150:1, बोलो 117। तो अब क्या करो फिर बोलो? दोनों पहले टर्म के दोनों रेशो को किसे मल्टीप्लाई, दोनों टर्म्स को किसे मल्टीप्लाई करेंगे? 30 से। तो क्या आएगा फिर बोलो? 60:150। देयरफोर अब बोलो A:B:C मुझे लिखना है। टेल मी A:B को अगर मैं 60:150 लिखा तो सही है क्या? 60:150 लिखा तो सही है क्या? एंड व्हेन B इज 150 एट दैट टाइम C इज हाउ मच? 117। डू यू एग्री माय फ्रेंड्स? अब जो मैंने बॉक्स करके फाइनल आंसर लिखा है उसमें A:B 2:5 है क्या? A:B 2:5 है क्या? है क्या नहीं? 60:150 मतलब एज वेल एज 2:5 एंड B:C 150:117 है क्या? ऑब्वियसली है। इसका मतलब मैंने क्वेश्चन का कोई डेटा चेंज नहीं किया ना, बट आई हैव ब्रॉट ए बी सी ऑन वन लेवल ऑफ कंपैरिजन, आई ब्रॉट ए बी सी ऑन वन लेवल फॉर कंपैरिजन पर्पस। कुछ गया के दिमाग में? तो ये आज का सब समझा है आपको? ये कुछ बहुत ज्यादा ऐसा बाउंसर नहीं होने वाला है, डोंट वरी अबाउट इट। एंड कुछ लोगों को लगता होगा कि नहीं सॉरी बहुत टफ होता है, कितना दो दो तीन तीन पेजेस एक दिन में लिख के देते हो, तो थोड़ा सा यूज टू होने को टाइम लगेगा आपको। बट आपके लिए बता दूं, आपको क्या लग रहा है आई डोंट नो, बट ये जो पढ़ाने का तरीका है ये बहुत स्लो है, ये बहुत स्लो है। एंड कुछ लोगों को फिर भी लगता होगा कि नहीं सर थोड़ा ऐसा होता है, तो बहुत सारा रिविजन होगा, बहुत सारा प्रैक्टिस इसके बाद में भी होगा। आप समझ रहे हो क्या? थोड़ा सा तुम्हें अप्रोच अपना चेंज करना होगा सिर्फ। जनरली मैं और दो मिनट बात कर सकता हूँ क्या? जनरली क्या होता है, हम कोई जैसे बहुत बार एग्जांपल देता हूं मैं कि हम कोई मूवी देखते, समझो मूवी देखते रहोगे ना, समझो एक 3 घंटे का मूवी है और आप मूवी देखना चालू किए, समझो टीवी पे देख रहे, थिएटर में देख रहे, जहां पे भी है थिएटर में देख रहे, समझो पहले 15 मिनट आपने मूवी देखा, समझो 15 मिनट 3 घंटे का मूवी में कितना देखा? 15 मिनट पूरा 100% ध्यान देके आपने मूवी देखा। एंड 15 मिनट के बाद आपको किसने पूछा कि तुझे कुछ समझ रहा है क्या या समझा क्या, तो कई बार आंसर नो भी हो सकता है, नहीं समझ पा रहा यार, ये फ्लैशबैक में चल रहा है, किसी के सपने में चल रहा है, ये क्या कैरेक्टर से समझ नहीं रहा है, ये इसके साथ क्यों बात कर रहा है और ये क्या बात कर रहे हैं नहीं समझ रहा है, ऐसे होता रहेगा ना आपको कुछ? कभी कभी मूवी देखते हो तो होता रहेगा ना, यार लिंक ही नहीं लग रहा है, कौन विलेन है यार, इनका क्या कनेक्शन है एग्जैक्टली, कुछ समझ नहीं रहा है। आजकल की मूवीज में तो बहुत होता है, आजकल सस्पेंस बना के रखते हो, यस और नो? तो फिर 15 मिनट देखा और आपको कुछ भी नहीं समझा है, तो आपका अप्रोच क्या रहता है?
आपका क्या अप्रोच रहता है उस समय पे? और केयरफुली देखो, है कि नहीं, कहीं बाहर सुसु करने जाना है तो भी आपको कंट्रोल करते हो, है कि नहीं? नहीं भाई, कुछ तो मिस हो जाएगा, उसकी वजह से अगला नहीं समझेगा, बराबर है कि नहीं? कहीं भी जाना वो भी आप बराबर है ना, कंट्रोल कर लेते ना फिर वहां पे, और कोई बीच में आ गया तो बोलते हट भाई, पहले से कुछ समझ नहीं रहा है। मतलब आपको नहीं समझ रहा है इसलिए आपने और ध्यान से देखा, देखना प्रेफर किया ना, और कॉन्सेंट्रेट करना प्रेफर किया आपने, करेक्ट और नॉट? बट क्लास में एग्जैक्टली हमारा उल्टा अप्रोच रहता है। समझो किसी आज का लेक्चर है, आपको लगा कि नहीं सर कुछ नहीं समझाए, तो क्या होना चाहिए, तो क्या करना चाहिए तुम्हारा अप्रोच? तो और ध्यान से देखना चाहिए, और ध्यान से पढ़ना चाहिए, और ध्यान देना चाहिए, और लेक्चर्स अटेंड करना चाहिए, ये अप्रोच होना चाहिए ना। बट जनरली हमारा पढ़ाई के मामले में रिवर्स होता है, वैसे भी नहीं समझा तो अब जाके क्या फायदा, तो वैसे भी 15 मिनट में मूवी कुछ नहीं समझा था तो आए क्या बाहर? नहीं यार कुछ भी नहीं समझ रहा है, फ्लॉप। आए क्या बाहर? 15 मिनट में नहीं समझ रहा तो और घूर घूर के देखे ना उधर, और कुछ है क्या, और कुछ है क्या मुझे नहीं, जो मैं नहीं समझ पा रहा हूं, है नहीं? तो क्लास में भी, क्लास भी ऐसा ही है ना भाई, है कि नहीं? पढ़ाई भी कुछ ऐसा ही है। समझो लॉ का, समझो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट स्टार्ट कर दिया, आपको नहीं समझ रहा है तो और पढ़ो, नहीं समझ रहा है और पढ़ो, और पूछो सर को डाउट, करेक्ट और नॉट? और एक्सप्लेनेशन सुनो, करेक्ट? टीचर भी तो यही करेगा ना। अच्छा मैं समझो आज मुझे लगता है कि इसको और रिविजन होना चाहिए, तो मैं कल और आपका रिविजन लूंगा, और क्वेश्चन सॉल्व करके लूंगा, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लूंगा, यही तरीका है ना। कोई भी एरिया जो नया है हमारे लिए, जो हम आज तक नहीं सीखे और अब सीखना है, तो हमें प्रैक्टिस से ही उसको ईजी करना पड़ेगा ना। इग्नोर करके कोई चीज इजी होने वाली है क्या? इग्नोर करके सिर्फ पोस्टपोन करता है इंसान आज का काम, एंड इंसान को बड़ा मजा आता है इसमें पोस्टपोन करने में, करेक्ट और नॉट? तो पोस्टपोन करके कोई फायदा नहीं है ना, करेक्ट? क्योंकि अल्टीमेटली हमें कभी ना कभी तो फिनिश करना ही है, नहीं तो फिर कोर्स छोड़ना पड़ेगा, कोर्स छोड़ने का तो सवाल ही नहीं है, तुमने बोला था कल मुझे, तो सीधी सी बात है हम फेस करके फाइनलाइज करके उसको आगे निकलना बेटर है ना, अंडरस्टैंड करके आगे जाना बेटर है। तो हम बहुत स्लो स्पीड से पढ़ेंगे, डोंट वरी अबाउट इट, राइट? बट आप हर रोज क्लास को आना एक्सपेक्टेड है, एक दिन भी मिस करोगे तो क्या प्रॉब्लम होता है बाद में आपको? टिपिकल स्टूडेंट है, मैं सर मैं जेरोस कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ, हाँ ठीक है, जेन्युइन डिफिकल्टी है, एकाध कुछ है, मैं ये बिल्कुल नहीं बोलूंगा कि कोई बोलेगा कि नहीं सर मेरा कुछ तो हॉबी है ये है, एंड मैं नेशनल क्रिकेट टीम में जाने वाला हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं बहुत अच्छा सिंगर हूँ, एकाध दिन गए कोई फर्क नहीं पड़ता है उससे, इतना भी कुछ ऐसा आसमान टूट नहीं पड़ता कि एक दिन लेक्चर मिस हो गया। बट प्रेफरेबली राइट, यू शुड नॉट डू सच काइंड ऑफ थिंग, प्रेफरेबली। फिर भी एक बार होता है तो ऐसा कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, प्रोवाइडेड यू आर कवरिंग इट, प्रोवाइडेड यू आर कवरिंग इट प्रॉपरली, करेक्ट और नॉट? बट हमें एक पर्टिकुलर वो सिंसियरिटी अपने में होना चाहिए, करेक्ट और नॉट? नहीं भी कंप्लीट किया तो जेरोक्स करना नहीं चाहिए नोटबुक हमने, राइट? किसी ने लिखा हुआ खुद कॉपी करना चाहिए, करेक्ट और नॉट? अगर आज जो भी हमने लिखा है, अब बताओ कोई अगर कॉपी भी करता है, खुद अगर लिखता है तो भी उसको बहुत सारी चीजें समझेगी ना, समझेगी नहीं? आप बताओ आज जो भी मैंने आपको दो तीन पेजेस कुछ लिख के दिया होगा ना, अगर कोई स्टूडेंट जेरोक्स करता है तो फिर उसको नहीं समझेगा, करेक्ट और नॉट? फिर वो जेरोक्स ऐसा ही पड़ा रहेगा, बट अगर लिखता है प्रॉपरली तो 90% चीजें तो समझ में आ ही जाएगी ना, यस और नो? तो नोटबुक प्रॉपरली कंप्लीट करना है हर रोज का रोज, समझ रहे कि नहीं, राइट? हमने पूरी कोशिश करना है कि हम एक भी क्लास मिस ना करें, पॉसिबल है ये? ठीक है, तो चलिए स्टॉप हियर फॉर द डे, थैंक यू वेरी मच।